हेलो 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 لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين صدق الله العلي العظيم إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم صل على محمد وآل محمد اللهم إني أسألك بحقك وأنت المحمود وبحقك علي وأنت الأعلى وبحقك فاطمة وأنت فاطر السماوات والأرض وبحقك الحسن وأنت المحسن وبحقك الحسين وأنت قديم الإحسان وبحقك الأئمة التاسعة الطاهرين من ذرية الحسين عليه السلام نار الصلوات اللهم صل على محمد وآل محمد ये थे सैयद जावेद रफी साहब जो कलाम रबानी की तिलावत का शर्फ हासिल कर रहे थे। बेशक सारी तारीफ तो उसी की जिसने लुत्फे से लोथड़ा बनाया, लोथड़े को राना के शबाब पहुंचाया, उसे हर नेमतें और रहमतों से माला माल। अब वो चाहता है कि वो शहर गुजार हो जाए, तो आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए जिसने वो शहादत पेश की कि अल्लाह अकबर की जो सदाएं गूंज रही हैं उसकी शहादत की वजह से है। मैं बहुत अदब के साथ अरदास करूंगा डॉक्टर कमर अब्बास साहब से आप आए और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की हयात तैयबा पर रोशनी
फर्श महफिल पर आ जाए। لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ونبينا وشفينا مولانا بالقاسم محمد وآله الطيبين الطاهرين المظلومين المعصومين ولعنت الله على أعدائهم ومنكري فضائلهم ومصائبهم وتشهيهم وغاصبي حقوقهم أجمعين من يومنا هذا إلى قيام يوم الدين آمين يا رب العالمين أما بعد فقد قال الله سبحانه تبارك وتعالى في كتابه المبين وهو أصدق الصادقين قوله الحق بسم الله الرحمن الرحيم إنما يريد الله ليذهب عنكم الرجس أهل البيت وطهركم تطهيرا صلوات بر محمد وآل محمد سب سے پہلے آج کہ یہ مقدس تاریخ جو ہمارے لیے عید اکبر کی حیثیت رکھتی ہے، محسن اسلام بقائے دین بقائے قرآن بقائے اسلام کرنے والے امام حسین علیہ الصلاۃ والسلام کی ولادت باسعادت کی تاریخ ہے۔ اس موقع پر میں آپ تمامی حضرات کی طرف سے اور تمام عالم اسلام کی طرف سے اپنے وقت کے امام کی خدمت میں مبارکباد و تہنیت پیش کرتا ہوں، اور تمام مومنین جہاں جہاں تک میری آواز پہنچ رہی ہے ان تمام مومنین و مومنات کی خدمت میں آج کی اس مقدس تاریخ اور آج کی اس عظیم عید کی مبارکباد و تہنیت پیش کرتا ہوں۔ آیت تطہیر کی تلاوت کا شرف حاصل کیا ہے، ظاہر ہے کہ محفل کی تقریریں جو ہوتی ہیں وہ شعرا کی پیشخوانی ہوتی ہے، اور اچھی بات یہ ہے کہ چونکہ جب تک پیشخوانی ہوتی رہتی ہے تب تک ذاکر بھی ممبر پر نہیں آتا، اس لیے شعرا بھی سوچتے ہیں کہ جب تک ذاکر پیشخوانی کر رہا ہے ہمیں بھی فرش پر نہیں آنا چاہیے۔ عزیزان گرامی، ظاہر ہے کہ میں کسی باہر سے آنے والے ذاکروں میں سے نہیں ہوں، کافی زمانہ اور عرصہ گزر چکا ہے، اس شہر کے مزاج کو دیکھتے ہوئے اب اس شہر کی کیفیت کو سمجھتے ہوئے اس لیے مجھے اندازہ ہے، ورنہ اگر باہر کا کوئی شخص ہوتا تو سوچتا اتنا بڑا جشن ہے، لیکن ظاہر ہے کہ سب اپنے اپنے حساب سے آئیں گے اور جائیں گے۔ بظاہر ہمارے سامنے
मुख्तसर सा मजमा ज़रूर है, लेकिन आज की ये टेक्नोलॉजी जो है इसने पूरी दुनिया को मुट्ठी में करने का काम किया है। इसलिए ये जश्न जो है पूरी दुनिया में देखा जा रहा है। वो खुशनसीब लोग हैं कि जो कल्लू के अंबाड़े में मौजूद हैं, और जो हमारे मोमिनीन दूर व दराज वतन से बाहर परदेश में होंगे, उन्हें इस बात की कलक रहती है कि काश कि हम अपने वतन में होते तो इस जश्न में शरीक होते। अजीजों, मसला यही है कि नेमत जब मिलती है तो उस नेमत की कद्र नहीं होती। जब तक नेमत रहती है नेमत की कद्र नहीं होती, जब नेमत चली जाती है तब नेमत की कद्र होती है। आँखें हैं, आँखों से दिखाई दे रहा है, मगर आँखों की वो कद्र कीमत नहीं है। कभी हमने सोचा भी नहीं कि वो परवरदिगार जिसने हमें आँखें दी हैं, वो परवरदिगार जिसने हमें सांसें दी हैं, वो परवरदिगार जिसने हमें गुफ्तगू के लिए ज़ुबान दिया है, वो परवरदिगार जिसने हमने चलने के लिए दो पैर दिए हैं, वो परवरदिगार जिसने अपनी ज़रूरियात के लिए दो हाथ दिए हैं, उस वक्त तक इसका अंदाज़ा नहीं होता जब तक इस नेमत में कहीं से कोई कमी नहीं होती। लेकिन ज़रा सा आँख की रोशनी कम हो गई, फिर हर कदम पर खुदा याद आने लगा। ज़रा सा पैरों में लग्जिश आ गई, फिर हर कदम पर खुदा याद आने लगा। खुद भी दुआ करने लगे, मोमिनीन से भी कहने लगे, हमारी सेहत के लिए दुआ कीजिए, हमारी सेहत के लिए दुआ कीजिए। अजीज़ों, अल्लाह की ये अजीम नेमतें हैं जो अल्लाह ने अता की हैं, और अल्लाह खुद कह रहा है कि देखो जब तक इन नेमतों का शुक्रिया अदा करते रहोगे हम तुम्हारी नेमतों में इजाफा करते जाएंगे, और जब कुफरान नेमत करोगे तो नेमतें तुमसे छीन लेंगे। सलाम बात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए नेमतों की नाकदरी है, नेमतों की नाकदरी नहीं होनी चाहिए। अजीजाने गिरामी, ये अल्लाह की एक एक नेमत किस किस का शुक्रिया अदा किया जाए। और साइंस का दौर है, टेक्नोलॉजी का दौर है। मैं आपकी खिदमत में अर्ज करना चाहता हूं कि आज की डेट में हर चीज़ का कैलकुलेशन हो चुका है, हर चीज़ का कैलकुलेशन है कि नहीं। जानवर कितने हैं, इंसान कितने हैं, कहाँ हैं, कैसे हैं, मूल्य कितने हैं, सीज़न कौन कौन सा है, बीमारियाँ, हर चीज़ का कैलकुलेशन है। यहाँ तक कि कुरान है, कुरान में लफ्ज़ें कितनी है, अलिफ कितना है, बे कितना है, ज़ेर कितना है, ज़बर कितना है, एक एक चीज़ों का कैलकुलेशन हो चुका है। सारी चीज़ें कंप्यूटर में आ चुकी हैं, लेकिन अब तक सिर्फ एक चीज़ ऐसी है कि जिसका कैलकुलेशन नहीं हो सका। वो चीज़ कौन सी है? वो अल्लाह की नेमतें हैं। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। कभी गौर कीजिएगा, सोचिएगा इस पर, अल्लाह की नेमतें हैं जिसका कोई कैलकुलेशन नहीं, कोई गूगल नहीं बता रहा है, कोई व्हाट्सएप नहीं बता रहा है कि कितने अरब कितने खरब। अल्लाह की नेमतें हैं, उसका सबब आपने समझा, ऐसा क्यों नहीं है? देखिए, वो सिलसिला जो रुक गया है, नुज़ूले कुरान का सिलसिला रुक गया है, इसलिए ये फैसला किया जा सकता है कि कुरान में कितने हरूफ हैं, इसलिए कि अब उसमें ज़ेर व ज़बर का भी कोई फर्क होने वाला नहीं है। दामने वक्त में गुंजाइश नहीं, बस एक मिसाल, उसमें कोई फर्क नहीं है। लेकिन ऐसी चीज जिसका सिलसिला रुका न हो, जिसका सिलसिला जारी हो, जिसका सिलसिला जारी हो, उसे आप सोच ही नहीं सकते कि कितनी है। अरे जब जैसी जरूरत होती है अल्लाह वैसी नेमत आपको अता कर देता है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। इसलिए शुक्राने नेमत करते जाइए, नेमतों का शुक्रिया अदा करते जाइए। अल्लाह ने जो ये खूबसूरत जिस्म दिया है ना, इस जिस्म का शुक्रिया अदा करते जाइए।
खुदावंद आलम ने आपको अशरफुल मखलूकात बनाया है, इसका आप शुक्रिया अदा करते जाइए। शाबान का महीना है, खुशियों का महीना। मुसलसल पहली तारीख को शहजादी जनाब सानिया जहरा की विलादत, आज सरकार सैयदुश्शहदा की विलादत, कल सरकार वफा की विलादत, ये सारे सिलसिले हैं माहे शाबान के। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम, मैंने अभी आपके खिदमत में आए तत्हीर पढ़ी। आए तत्हीर मुकम्मल हुई है आज की तारीख में। मैंने क्यों कहा मुकम्मल हुई है, इसलिए कि आए तत्हीर कब नाजिल हुई, जब पंजतन किसा में आए, और पंजतन की आखिरी फर्द कौन है, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम जब ये पांच तन आ गए, तब जिब्राइल आयत लेके नाजिल हुए हैं। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अजीजाने ग्रामी, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम कितनी फजीलतें हैं, कितने फजाइल हैं, कौन बयान कर सकता है, कौन बयान कर सकता है। दो शेर मैं अलग अलग पढ़ूंगा, लेकिन एक एक शेर आप ये समझ लीजिए कि एक एक घंटे की तकरीर पर भारी होगा। पहला शेर आपकी खिदमत में पेश कर रहा हूं, सुने अजीजो। न मसाजिद न मदारिस न फलसफा न कलाम, न मसाजिद न मदारिस न फलसफा न कलाम, सबूत हक के लिए एक हुसैन काफी है। सबूत हक के लिए एक हुसैन काफी है। न मसाजिद न मदारिस न फलसफा न कलाम, सबूत हक के लिए एक हुसैन काफी है। इमाम हुसैन के कुर्बानियों को देखते जाओ अजीजों, पूरी कायनात में न किसी नबी को न किसी वसी को वो सनद मिली जो अल्लाह की तरफ से इमाम हुसैन को मिली है। ऐ नफ्स मुतमइन्ना, पलट अपने रब की तरफ। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। नफ्स मुतमइन्ना की सनद मिली है इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम को। और दूसरा शेर अर्ज कर रहा हूं कि हजारों सर हैं नमाजें जिसे बचाती हैं, हजारों सर हैं नमाजें जिसे बचाती हैं, और नमाज को जो बचा ले वो सर हुसैन का है। अजीजो, नमाज को जो बचा ले वो सर हुसैन का है। हुसैन का सर भी कटा है तो सजदे के आलम में कटा है। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अजीजो, चार हिजरी की वो तीन शाबान, छोटा शहजादा इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम बतने मादर में छह महीने रहे, छह महीने बतने मादर में रहे इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम। और उसके बाद जब इमाम हुसैन आए हैं तो भी आने के बाद हुसैन ने तकदीरें बदली हैं। हुसैन आए तो क्या हुआ, मलाइका जूग दर जूग मुबारकबाद देने के लिए चले आ रहे हैं, अर्श कुदरत का हुक्म है, जाओ जाके पैगंबर को नवाजे की मुबारकबाद दो। फितरुस बालों पर छीने हुए हैं, एक वीराने में पड़ा हुआ है, फरिश्तों से पूछ रहा है कहां जा रहे हो, का रसूल के घर मुबारकबाद देने जा रहे हैं। रसूल अल्लाह के यहां छोटा नवासा पैदा हुआ है, अल्लाह ने हुक्म दिया है जाओ रसूल की खिदमत में मुबारकबाद और तहनियत पेश करो। कहा हमें भी लेते चलो, मरतूबे बारगाह है,
सजा भुगत रहा है, बालों पर नहीं है, का हमें भी लेते चलो। फरिश्तों से कहता है हमें भी लेते चलो, हम भी शरीक हो जाएं पैगंबर इस्लाम के नवासे की मुबारकबाद हो तहनियत में। अजीजो, फरिश्ते लेके चले फितरुस को, फितरुस को लेके आए, बालों पर नहीं है। आप सुनते रहते हैं, आप सुनते रहते हैं बालों पर नहीं है, फरिश्ते लेके आए हैं। और लेके आने के बाद अब जाहिर है कि फितरुस है, आजजी है, दुआ मांग रहा है, मुबारकबाद पेश कर रहा है, अल्लाह के रसूल मेरी खता माफ हो सकती है, मेरा दिल कहता है तारीख में तो नहीं मिला कि पैगंबर ने मचल के ये कहा हो, पूरी कायनात की मगफरत करने वाला जब आ गया है तो तुम्हें कैसे मायूस छोड़ दिया जाएगा। पूरी उम्मत की मगफरत करने वाला आ गया तो तुम्हें कैसे छोड़ दिया जाएगा। यहां एक खास बात यह है अजीजों, जो लोग एतराज करते हैं ये आलम ये झूला, अरे ये आलम क्या है, ये माजल्ला माजल्ला, ये तो बांस है, ये लकड़ियां हैं। अजीजा ने ग्रामी, पहले दिन से रसूल अल्लाह ने ये पैगाम दे दिया उम्मत को, कहा देखो फितरुस आया है, बालों पर नहीं है, लेकिन फितरुस को हमने जिसमें हुसैन से मस नहीं कराया है, जिसमें हुसैन से मस नहीं कराया। क्यों? जिसमें हुसैन दुनिया में 57 साल बाकी रहेगा, उसके बाद लोग अपनी हाजतें पूरी करने के लिए कहां जाएंगे, लिहाजा का जिसमें हुसैन से नहीं, गहवारे हुसैन से मस करो। गहवारे हुसैन से मस किया गया, बालों पर आ गए। कुदरत बताना चाहती है, अरे हुसैन 57 साल के बाद इस दुनिया में नहीं रहेगा, हुसैन की निशानियां कयामत तक बाकी रहेंगी, ये अलम ये ताजिया ये गहवारा बाकी रहेगा, इसके पास आते जाना मुरादें पूरी होती चली जाएंगी। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। बालों पर मिल गए, आप जानते भी हैं कि उम्र तो हुआ था, इसलिए कि थोड़ी देर के लिए एक सेकंड के लिए तकब्बुर किया था, थोड़ी देर के लिए बालों पर छिन गए। लेकिन आप जब बालों पर मिले तो क्या हुआ, अब ये जब चला है उड़ता हुआ फजा में तो आवाज दे रहा है मम मिसली, मेरे मिसल कौन है। ये जुमला है ना तकब्बुराना, भाई अगर हम कहें मेरे मिसल कौन है, आप कहें मेरे मिसल कौन है, बड़ा घमंडी आदमी है, कह रहे मेरे मिसल कौन है, मम मिसली मेरे मिसल कौन है, मेरे मिसल कौन है। अरे मैं आवाज दूंगा फितरुस फिर वही गलती कर रहा है, एक बार घमंड किया था बालों पर छीने थे, दोबारा फिर कह रहा है मम मिसली, फिर उसके बाद आगे बढ़ के कहता है मम मिसली अना अतीकुल हुसैन, मेरे मिसल कौन है, मैं तो हुसैन का आजाद करदा हूं। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। मेरे मिसल कौन है, मैं हुसैन का आजाद करदा हूं। ए नौजवानों, ए मेरे बच्चों, एक बात याद रखो, अपने पर घमंड न करना, लेकिन अगर तकब्बुर करना है तो अताए हुसैन पे करना, और ये कह के करना मैं क्या और मेरी हैसियत क्या। अरे जो कुछ भी है ये मेरे मौला हुसैन की अता का नतीजा है, न दौलत कभी कम होगी न शोहरत कभी कम होगी, कुछ कम नहीं होगा अगर इमाम हुसैन का वसीला दे के जिक्र करोगे। सलावात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद।
देखिए शोरा कराम आना शुरू हो गए हैं अब, और आपके महफिल भर के शोरा हो गए हैं। एक बार और सलवात पढ़ दें ताकि मैं एक इससे बेहतर सलवात पढ़े मोहम्मद वाले। एक गुजारिश में मुअद्दबाना शोराए कराम से जरूर करूंगा कि आजकल महफिलों में पॉल्यूशन बहुत हो गया है, समझ लीजिए एटमॉस्फेरिक पॉल्यूशन नहीं, लफ्जों का पॉल्यूशन बहुत ज्यादा हो गया है। सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। ऐसी ऐसी लफ्जें और ऐसे ऐसे अशआर पढ़े जा रहे हैं जिससे लगता नहीं कि ये आले मोहम्मद की बज्म है, जिससे लगता नहीं कि हम ये सोचते हैं कि इस फर्श पर मासूमीन आते हैं, जिससे ये लगता है कि इस फर्श पर शहजादी कौनैन आती हैं। बराए मेहरबानी एक बात और बता दें। देखिए मसला ये हो गया है कि वाह वाह जो है ना शेर समझने से पहले ही लोग कर देते हैं। शेर जब तक पूरा होता है वाह वाह शुरू हो जाती है, शेर पढ़ने वाला तो समझता है कि बहुत अच्छा पढ़ रहे हैं, बहुत सही पढ़ रहे हैं। क्यों वकील साहब, गलत तो नहीं कह रहा हूं, लेकिन भाई मुझे कहना है, मेरी जिम्मेदारी है, हम लोग इस शहर के एक जिम्मेदार शख्स हैं और कम से कम हमारे शहर की एक जहती, हमारे शहर की मेल मोहब्बत और हमारे मजहब का और हमारी शियत का एक कल्चर है। लोग ये जानते हैं कि इनके यहाँ जो कुछ भी महफिल हो, मजलिस हो, जो भी होता है वो अदब और तहजीब के दायरे में होता है। अदब और तहजीब अगर सीखना है तो इनके यहाँ आना चाहिए। ऐसा न हो कि हम अपनी बदतमीजियों से लोगों को फर्श अदा से दूर कर दें। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। अच्छा उसमें मसला भी है, 50% से ज्यादा लोग ऐसे हैं जो शेर कहते नहीं। कोई बात नहीं, शेर कहते नहीं तो शेर पढ़ते हैं, लेकिन पढ़ने से पहले भी तो सोच लीजिए कि जा कहाँ रहा है, और नहीं तो किसी को सुना लीजिए। बहुत बुरे हालात हैं पूरे हिंदुस्तान में, मैं देख रहा हूँ जो महफिलों के हालात हैं उसमें बहुत बुरा माहौल चल रहा है, लेकिन ये शिराज़ हिंद है, जौनपुर है, इसकी तहजीब अभी बाकी है, इसकी तहजीब को बाकी रखना अब आप लोगों की जिम्मेदारी है। हम लोग बुजुर्ग हो गए हैं, हम लोगों ने जो बूझ जिस तरह से भी हो सका उस तहजीब को बचाया है, कोशिश कीजिए कि यह तहजीब बची रह जाए। सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। देखिए आले मोहम्मद के फजाइल इतने ज्यादा हैं, इतने ज्यादा हैं, इतने ज्यादा हैं कि उन फजाइल को जिंदगी भर कोई लिखे तो भी किसी एक फजीलत पर शेर नहीं लिख सकता। सिर्फ एक फजीलत, अगर सिर्फ मौलाए कायनात की सखावत ले लीजिए, सिर्फ मौलाए कायनात की शुजात लीजिए, ये मेरा जुमला नहीं, अहले सुन्नत के शोरा का जुमला है। आपके यहां ऐसे ऐसे किरदार तारीख में है, जनाब अली असगर नन्ना मुजाहिद 6 महीने का जिसका सिन है, उसकी एक सिफत अगर लिख लीजिए पूरी जिंदगी खत्म हो जाएगी, उसका फजाइल खत्म होने वाला नहीं है। फिर इधर उधर क्यों जाते हो भाई, इधर उधर क्यों जाते हो? जो तारीख से मर चुके, तारीख ने जिन्हें गुम कर दिया, तारीख में जिनकी कब्रों के निशान भी मिट गए, हम नाम ले लेके उन्हें क्यों दोबारा जिंदा करने की कोशिश कर रहे हैं? सलावत पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद। उन्हें दोबारा जिंदा करने की कोशिश मत कीजिए। अजीजो इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम फातह कर्बला, इमाम हुसैन अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने हमें जिंदगी जीने का सलीका सिखाया है, और करबला मुकम्मल एक दस्तूरुल अमल का नाम है। अजीजों करबला में रिश्तों की पासवानी देखिए, रिश्तों को परवान चढ़ता हुआ देखिए,
अगर करबला न होती तो पता न चलता कि भाई से भाई का रिश्ता कैसा होना चाहिए, अगर करबला न होती तो पता न चलता कि बहन से भाई का रिश्ता कैसा होना चाहिए, अगर करबला न होती तो पता न चलता कि भतीजे से चचा का रिश्ता कैसा होना चाहिए, अगर करबला न होती तो पता न चलता कि भतीजी का चचा से रिश्ता कैसा होने चाहिए। अजीजों, करबला मेराज है रिश्तों की, करबला मेराज है रिश्तों की, और हम उसके मानने वाले हैं जो करबला वाले हैं। हम करबला वालों को माने और रिश्तों की मेराज हमारे यहाँ न हो, रिश्तों की पासदारी न हो, तो फिर करबला के मानने से कोई फायदा नहीं है। करबला मानो तो उस तरह से मानो जिस तरह से करबला वालों ने बताया है। देखिए, हमारे सामने एक भाई खड़े हुए हैं, ये है हिंदुस्तान और ये है जौनपुर। जाहिर है कि इनका लिबास ये बताता है कि अहले हुनूद हैं, धोती पहने हुए हैं। मैं आपका स्वागत करता हूं बहुत बहुत, और आपके लिए मैं ईश्वर से दुआ भी करता हूं और इमाम हुसैन से कि आप जिस मकसद के लिए और जिस मुराद से यहाँ आए हों, इमाम हुसैन आपकी मुराद पूरी करें। यह है गंगा जमुनी तहजीब अजीज़ो हिंदुस्तान की। इन लोगों को अपने कलेजे से लगाइए, इसलिए कि हुसैन के पास लोग बगैर बुलाए आए हैं, हुसैन के पास लोग बगैर बुलाए आते हैं। आज कायनात में लोग बुलाते रहते हैं, पब्लिक भागती रहती है, हुसैन के पास बगैर बुलाए आते हैं, इसलिए कि हुसैन के इमामबाड़े में मजहब नहीं पूछा जाता, हुसैन के अजाखाने में लिबास नहीं देखा जाता, हुसैन के अजाखाने में अकीदत देखी जाती है। कौन है जो हुसैन से अकीदत रखने वाला? बस अजीजा ने गिरामी, अब दामने वक्त में इससे ज्यादा गुंजाइश नहीं है। आइए परवरदिगार आलम की बारगाह में दुआ की जाए। बारेलाहा, आज दीन इस्लाम को उसका नाखुदा मिला है। ए मेरे अल्लाह, इनाम इकराम बटने का दिन है। बारेलाहा, तमाम दुनिया में जहां जहां भी जितने भी इंसान इस दुनिया में हैं, चाहे किसी भी मजहब व मिल्लत के मानने वाले हैं, बारेला उन सबको हर तरह की आफत बला नागहानी परेशानी, हर तरह के अमराज से, हर तरह की नागहानी मौतों से महफूज रखना। बारेला खसूसियत से हमारे मुल्क हिंदुस्तान को और यहाँ की गंगा जमुनी तहजीब को और यहाँ के अदब को बारेला बरकरार रखना, और जिस तरह से हमारे मुल्क में एक दूसरे के अंदर भाईचारा बना हुआ है, ये भाईचारा हमारा इसी तरह कायम रहे और हम एक दूसरे से कंधे से कंधा मिला के इस मुल्क में एक अच्छे इंसान की हैसियत से, एक अच्छे नागरिक की हैसियत से ज़िंदगी गुजारते रहें। बारेलाहा, जो लोग भी यहाँ तशरीफ़ लाए हैं, जो लोग भी किसी वजह से नहीं आ सके हैं, उनकी जो जो भी जायज़ दीनी और दुनियावी हाजतें हैं, बारेलाहा उन हाजतों को पूरा कर देना। बारेलाहा जो बीमार हैं उन्हें शिफाए कामिला वाजला अता फरमा। बारेलाहा जो मकरूज हैं उन्हें कर्ज़ से निजात दे दे। ए मेरे महबूब, जो बच्चे तालीम हासिल कर रहे हैं उन्हें ज़ेवर इल्म से मालामाल कर देना। बारेलाहा जो बे औलाद हैं उन्हें औलाद नरीना अता फरमा। बारेलाहा हाजी इश्तियाक साहब के दामाद मसरूर हसन साहब काफ़ी अलील हैं, इमाम हुसैन अलैहिस्सलात वस्सलाम के सदक़े में बारेलाहा उन्हें शिफाए कामिला और आजला अता फरमा। बारेलाहा दुआ में दुआ यह है कि हमारे इमाम के ज़ुहूर में ताजील फरमा और हम सबको उनके नासिरों में शुमार फरमा। रब्बना तकब्बल मिन्ना इन्नका अंतस समीउल अलीम। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आले मुहम्मद व अज्जिल फरज। बहुत ही पुरनूर तकरीर, डॉक्टर साहब की खासियत भी है
आपके हर बातों से जानकारी भी रखते हैं और जरूरी भी है कि इस्लाह करते हैं। अगर अच्छे समाज का निर्माण होता है, अच्छा समाज वजूद में आ जाए, तो इससे बेहतर कोई बात नहीं हो सकती। शुरा इकराम वाकई इस्लाह करके अगर पाने का हुनर जानता है तो जौनपुर एक ऐसा अटकस है कि यहाँ के शायर हिंदुस्तान के भी पर पहुंचा पहुंच चुके भी थे। ये जौनपुर का शरफ हमेशा तीवी सलाम करोगे, दरे रसूल पर रामदो रफ का सिलसिला था फर्श। मगर ना जाने क्या जनाबे जिब्रील अमीन अलैहिस्सलाम ने रसूल अकरम के कानों में कहा, हुजूर अकरम की आंखें अशफार हो गई। अब क्यों कि वो हुसैन था जिसकी अजमतों को लाखों सलाम, जिसके झूलों से फितूस को बालों पर अदा कर, जो राहिब को औलादे अदा कर, ये वो शख्स था, ये वो इंसान था जिसने करबला के मैदान में जो नुमाया किरदार अदा किया है, जहां पर सत्र अय्यूब की इब्तिहा थी हुसैन वहां से अपने सत्र का आगाज कर रहे, जहां पे जनाब इब्राहिम की आंखों पे पट्टी थी हुसैन अपने अड़ियल यूसुफ की शहादत पेश करके सजदे शुक्र अदा कर रहे थे। शायर कहता है कि जहां पे बस ना किसी से अपनी आगे चली, वहां हुसैन अपने अज़ का परचम, वहां हुसैन अपने अज़ का परचम उठा के चले। जहां पे बस ना किसी से अंबिया के चले, हुसैन अज़ का परचम वहां उठा के चले। ये थे हुसैन की शख्सियत जो आज भी दुनिया में इस बात की गवाही दे रही है, फिजाओं में गूंजती हुई आवाज जो है अल्लाह अकबर की, ये हुसैन की देन है। आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए जनाब सादिक जौनपुरी साहब से मैं दरख्वास्त करूंगा कि आए। डॉक्टर साहब मैं शायर नहीं हूँ, शेर याद भी नहीं होता, हिंदी और खास तो याद हो जाता है, शेर की गिनती पता नहीं। आप कहा अंजुमन ने ही पढ़ा था वो मतलब हुआ। हाजिरान महफिल सलामुन अलैकुम, मतला हाजिर कर रहा हूँ, समाप्त करें कि उतरा है अजमतों का सितारा ज़मीन पर, उतरा है अजमतों का सितारा ज़मीन पर, रिजवान खुल्द छोड़ के आया ज़मीन पर, उतरा है अजमतों का सितारा ज़मीन पर, रिजवान खुल्द छोड़ के आया ज़मीन पर, तो फितरुस ने जाके अर्श पा ऐलान कर दिया, फितरुस ने जाके अर्श पा ऐलान कर दिया, आया है आज कैसा मसीहा ज़मीन पर, आया है आज कैसा मसीहा ज़मीन पर, तो कुछ लोग खुद ना होते अगर मिसले आसमां, कुछ लोग खुद ना होते अगर मिसले आसमां, आता नहीं उतर के सितारा ज़मीन पर, आता नहीं उतर के सितारा ज़मीन पर, कुछ लोग खुद ना होते अगर मिसले आसमां, आता नहीं उतर के सितारा ज़मीन पर, तो कर्बोबला की खाक न थी आसमां के पास, कर्बोबला की खाक न थी आसमां के पास, वाजिब हुआ है इसलिए सजदा ज़मीन पर, वाजिब हुआ है इसलिए सजदा ज़मीन पर, तो कर्बोबला की खाक फरिश्ते भी ले गए, कर्बोबला की खाक फरिश्ते भी ले गए, सरवर ने अपना पांव जो रखा ज़मीन पर, सरवर ने अपना पांव जो रखा ज़मीन पर, सरवर ने अपना पांव जो रखा ज़मीन पर। हज़रत अहले बैत का ज़िक्र सिर्फ़ ज़मीन पर ही नहीं आसमान पर भी होता है। आइए हम आपको ज़मीन से आसमान की जानिब ले कर चलते हैं कि फितरुस ने अपने पर से लिखा आसमान पर, फितरुस ने अपने पर से लिखा आसमान पर, शब्बीर ने दिए हैं मुझे आलीशान पर, फितरुस ने अपने पर से लिखा आसमान पर, शब्बीर ने दिए हैं मुझे आलीशान पर, तो सजदे में है रसूल खुदा पुश्त पर हुसैन, सजदे में है रसूल खुदा
पुश्त पर हुसैन एक आसमान बैठा है, एक आसमान पर, एक आसमान बैठा है, एक आसमान पर। सजदे में है रसूल, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। सजदे में है रसूल खुदा, पुश्त पर हुसैन एक आसमान बैठा है, एक आसमान पर। नारे सलात पढ़ें। साजिद जौनपुरी साहब जो पाता है इमाम ने मंजूर नजराने पेश कर रहे हैं, बेशक हमारी ये लिस्ट में काफ़ी शुरा हजरात हैं और उम्मीद ये है कि जैसा कि जनाब शौकत अली मुनावेरा साहब जनरल सेक्रेटरी जनाब तहसीन शाहिद साहब और सकलैन अहमद खान साहब जो कि उसके सरपरस्त हैं, इन लोगों की ये ख्वाहिश है कि 11 तक ये प्रोग्राम जो है कभी हो जाए, उसके बाद नजर और दुश्वारी है, इसलिए मैं बीच में बहुत घायल नहीं होना चाहता। इसलिए फिक्र का शायद नौजवान शायद जनाब आज़ाद जौनपुरी साहब जो कि एक खानदानी विरासत चली आ रही है, जो जमीन साहब के सहजादे थे जनाब आज़ाद जौनपुरी साहब, डॉक्टर साहब को भी सलाम। पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सल एक मतलब दो तीन सिर बतौर खास समाज को कि मैं क्या बताऊं कि क्या क्या मेरे हुसैन का है, क्या कहना है, मैं क्या बताऊं क्या क्या मेरे हुसैन का है, मैं क्या बताऊं कि क्या क्या मेरे हुसैन का है, हर एक जर्रा जहाँ का मेरे हुसैन का है, मैं क्या बताऊं कि क्या क्या मेरे हुसैन का है, हर एक जर्रा जहाँ का मेरे हुसैन का है। और खुदा ये कहता है राहिब को अता क्यों ना करे, खुदा ये कहता है राहिब को अता क्यों ना करे, दर नबी से सारा मेरे हुसैन का है। खुदा ये कहता है राहिब को अता क्यों ना करे, दरे नबी से सारा मेरे हुसैन का है। और याद एक मतलब दो शेर और समाज मोहम्मद की जश्ने वेला जमाने में ये जिसके घर है आज, जश्ने वेला जमाने में ये जिसके घर है आज, रहमत के काफिलों का वहां से गुजर है आज। जश्ने वेला जमाने में ये जिसके घर है आज, रहमत के काफलों का वहाँ से गुजर है आज। मोहम्मद शहर सिर पेश कर रहा हूँ कि सलवात पढ़ रहे हैं फरिश्ते जमीन पर, सलवात पढ़ रहे हैं फरिश्ते जमीन पर, हुसैन तेरे नाम का ऐसा असर है आज। सलवात पढ़ रहे हैं फरिश्ते जमीन पर, हुसैन तेरे नाम का ऐसा असर है आज। और मिलने के वास्ते है गए किससे मुर्तजा, मिलने के वास्ते है गए किससे मुस्तफा, काबे में कौन आया है सबकी नजर है आज, काबे में कौन आया है सबकी नजर है आज। और तू है गुलामे मी समेत तंबार का गुलाम, मेहंदी चा बतौर खास मुन्ना भाई देखिएगा, तू है गुलामे मी समेत तंबार का गुलाम, तू है गुलामे मी समेत तंबार का गुलाम, आजाद तेरा नाम भी अब अर्श पर है आज। तू है गुलामे मी समेत तंबार का गुलाम, आजाद तेरा नाम भी अब अर्श पर है आज, आजाद तेरा नाम भी अब अर्श पर है आज। ये जनाब आजाद साहब जो बारगाह है इमाम में मंजूर नजराने की दरपेश कर रहे हैं, इमाम हुसैन अलैहि सलाम फरमाते हैं कि जिस इंसान को नेमत मिली उसे शुक्र अदा करना चाहिए। आइए इसी सिलसिले में मैं आगे बढ़ाते हुए हमारे मोहल्ले का एक बुखार और खारिश पूरी मैं दरख्वास्त करता हूँ कि वो आया और आता है वहाँ पर मंजूर नजर आ सकते।
खड़ा कर दो बेहतर है। आज ज़्यादातर शायर जो है खड़ी होकर पढ़ते हैं, उनकी आवाज़ जश्न विलादत इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम आप सभी को मुबारक। आप हजरात जो भी बाहर खड़े हुए हैं वो फर्शे महफिल पे तशरीफ़ लाएं, क्योंकि खड़े होकर तमाशा देखते हैं और मौलाई बैठकर सुनते हैं। तो आप हजरात से गुजारिश है कि अगर अंदर आ जाएंगे तो ज़्यादा बेहतर होगा। एक सलवात पढ़ दें मोहम्मद आले मोहम्मद पर। है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से, है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से, हसीन है ये जमाना हुसैन के दम से, है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से, छुपा ना पाएगा कोई भी अजमते मातम, बता रहा है जमाने को नौबते मातम, छुपा ना पाएगा कोई भी अजमते मातम, बता रहा है जमाने को नौबते मातम, खुदा का बजता है डंका हुसैन के दम से, हुसैन के दम से, है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से, नमाज को ना मुकाबिल हुसैन के लाओ, बतौर खास हजरात नमाज को ना मुकाबिल हुसैन के लाओ, खुदा के वास्ते अहले जहां को समझाओ, कबूल होता है सजदा हुसैन के दम से, हुसैन के दम से, है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से। बतौर खास हजरात की मेरी नमाज का सजदों का फायदा क्या था, मेरी नमाज का सजदों का फायदा क्या था, जबी हुसैन के कदमों में रख के घुलने का दुरुस्त हो गया किबला हुसैन के दम से, हुसैन के दम से, है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से, अली के हुक्म पे जिस तरह आफताब आया। बतौर खास हजरात बहुत ही प्यार से पढ़ रहा हूँ, तो इस अगर मैं भी ऐसे चीर पटक करने लगूंगा तो शायद तब आप तक शेर पहुँचे। बतौर खास हजरात पहुँच थोड़ा अली का हुक्म पे जिस तरह आफताब आया, हबीब इब्ने मज़ाहिर पे यूं शबाब आया, अली के हुक्म पे जिस तरह आफताब आया, हबीब इब्ने मज़ाहिर पे यूं शबाब आया, ये आफताब है पलटा
हुसैन के दम से, हुसैन के दम से। हैदरी है दो जहां में उजाला हुसैन के दम से। एक आखिरी शेर समाज फरमाया जाती बना के हाथों का झूला उसे झुलाती थी, बना के हाथों का झूला उसे झुलाती थी, ये लोरी गाजी को उम्मुल बनी सुनाती थी। बना के हाथों का झूला उसे झुलाती थी, ये लोरी गाजी को उम्मुल बनी सुनाती थी। तेरा वजूद है बेटा हुसैन के दम से, हुसैन के दम से, हुसैन के दम से। सलवात पढ़ दे मोहम्मद वाले में। इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम फरमाते हैं कि जिस तरह तुम्हें अपने ऊपर जुल्म पसंद नहीं है उसी तरह तुम दूसरों पर जुल्म ना करो। तो आइए इस सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए मैं तालिब जौनपुरी साहब से तक बात करूंगा कि आप आए। बड़ी प्यारी तहत है, इकलौती शायर है हमारे इस वक्त शहर के। सलावत पेश करें हजरात, एक सलावत पेश करें हजरात। मतला पेश करता हूँ गौर भाई, मतला पेश करता हूँ कि दुनिया हुसैन की है जमाना हुसैन का, दुनिया हुसैन की है जमाना हुसैन का, दुनिया हुसैन की है जमाना हुसैन का। अफजल है सारे नबियों में नाना हुसैन का, अफजल है सारे नबियों में नाना हुसैन का। दुनिया हुसैन की है जमाना हुसैन का, अफजल है सारे नबियों में नाना हुसैन का। कोई न कर सकेगा जमाने में हम सरी, कोई न कर सकेगा जमाने में हम सरी। बेमिसल है जहां में घराना हुसैन का, बेमिसल है जहां में घराना हुसैन का, बेमिसल है जहां में घराना हुसैन का। चार मिसरा पेश करता हूं, मुन्ना भाई देखेंगे कि हर रुख से हर लिहाज से बेहतर है करबला, हर रुख से हर लिहाज से बेहतर है करबला। कतरा है कायनात समंदर है करबला, कतरा है कायनात समंदर है करबला। के दर दर भटकना छोड़ दो हक की तलाश में, अरे हक बस वहीं मिलेगा जहां पर है करबला, हक बस वहीं मिलेगा जहां पर है करबला, हक बस वहीं मिलेगा जहां पर है करबला। अरे दर दर भटकना छोड़ दो हक की तलाश में, हक बस वहीं मिलेगा जहां पर है करबला, हक बस वहीं मिलेगा जहां पर है करबला। ये चार मिसरा पेश करता हूं कि मीसमो कंबरो सलमानो अबू जर चमके, गौर भाई मीसमो कंबरो सलमानो अबू जर चमके, मीसमो कंबरो सलमानो अबू जर चमके। अरे बाबे हैदर पे जो आए वो मुकद्दर चमके, बाबे हैदर पे जो आए वो मुकद्दर चमके, बाबे हैदर पे जो आए वो मुकद्दर चमके। के चूर फौरन हुआ 2 लाख के लश्कर का गुरूर, चूर फौरन हुआ 2 लाख के लश्कर का गुरूर। अरे जिस घड़ी करबोबला में ये 72 चमके, जिस घड़ी करबोबला में ये 72 चमके, चूर फौरन हुआ। शुक्रिया, बहुत शुक्रिया। चूर फौरन हुआ 2 लाख के लश्कर का गुरूर, चूर फौरन हुआ 2 लाख के लश्कर का गुरूर। जिस घड़ी करबोबला में ये 72 चमके, जिस घड़ी करबोबला में ये 72 चमके।
हज़रात, सबसे पहले आप तमामी हज़रात को इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक मतला और शेर मुलाजा करेंगे हज़रात। वो हंस रहे हैं जो आंसू बहाने वाले हैं, वो हंस रहे जो आंसू बहाने वाले हैं, वो हंस रहे हैं जो आंसू बहाने वाले हैं। हुसैन आज जमाने में आने जमाने पे आने वाले हैं, कि है आज तीसरी शाबान कल चार अब है। हुसैन आए हैं अब्बास आने वाले हैं, हुसैन आए हैं अब्बास आने वाले हैं। बाउज बिल्ला नारे सलवात। एक मतलब और तीन से चार शेर और मुलाजा करेंगे हजरात। दीने मोहम्मद का सहारा हुसैन है, दीने मोहम्मद का सहारा हुसैन है। हुर का नसीब जिसने सवारा हुसैन है, हुर का नसीब जिसने सवारा हुसैन है, कि नाना नबी हो जिसके तो बाबा अली वली। बताओ रे खास समाज करेंगे हजरात। नाना नबी हो जिसके तो बाबा अली वली, और माँ हो जिसकी फातिमा वो बेटा हुसैन है, और माँ नाना नबी हो जिसके तो बाबा अली वली, और माँ हो जिसकी फातिमा वो बेटा हुसैन है। आओ
दरे हुसैन पर दुनिया के गमजदों, अरे तुम आओ दरे हुसैन पर दुनिया के गमजदों के टूटे हुए दिलों का सहारा हुसैन है, टूटे हुए दिलों का याली सहारा हुसैन है। ये कह के हुर ने छोड़ दिया फौजे शाम को, ये कह के हुर ने छोड़ दिया फौजे शाम को, तूफान है यजीद किनारा हुसैन है, तूफान है यजीद किनारा हुसैन है, कि कागज़ की कश्तियों में है फतवों के काफले। बताओ रे खास देखेंगे हजरात आखिरी शेर, कागज की कश्तियों में है फतवों के काफले, ले जाएगा बहा के जो धारा जाएगा बहा के जो धारा हुसैन है। और मक्ता देखेंगे हजरात कि वो वक्त आने वाला है मेराज देखना, वो वक्त आने वाला है मेराज देखना, हर कौम ये कहेगी हमारा हुसैन है, वो वक्त आने वाला है मेराज देखना, हर कौम ये कहेगी हमारा हुसैन है, सरताज अंबिया का दुलारा हुसैन है। बाउज़ बिला नारे सलवात जो है ज़हरी साहब जहाँ पे हो कि माफ करने का अंदाज और माफी मांगने का अंदाज कितनी ऐसा है जिस समय जब हम भी हो रहा है मौला ने ये नहीं कहा कि अगर तुम्हारी वजह से मैं कर रहा है, लेकिन मौला ने ये कहा है कि मैंने तुम्हें माफ किया है, मेरे पास इस वक्त मेहमान नवाजी के लिए तक जो जाता है गुनाहों से पर अहले पैदा था अहले मुस्लिम फरमाते हैं कि मेरे जद ने जद की मदद ले जाया तो वो ऐसे ही नहीं रहा कि शिफा हुजूर अकरम ने करबला की आग को भूसा लिया है तो आगे शिफा हो गई, वो जानते थे कि मेरे नमाजी की आयशा हकत है। आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए जनाब ये बात देखिए हमारी फेहरिस्त पुरानी है, मैं शुरा हजार से ये चाहूंगा कि क्या ये ठीक जो है मैं अपने मुंतकिल हो जाए मतले से हफ्ते तक का सफर सात या आठ शेर से ज्यादा ना हो तो सारे लोग जो है उसमें सवाल में कर एक बार वाजे बुलंद नारे सलवात पढ़ दें जरा।
मतला चार शेर, उसके बाद अपनी जगह मतला मुलाजा फरमाए। नबियों फातिमा हसनैन और अली के लिए, मतला मुलाहिज़ा फरमाए। नबियों फातिमा हसनैन और अली के लिए हयात बाप किया मैंने बस इन्हीं के लिए, हयात बाप किया मैंने बस इन्हीं के लिए। और यहाँ से शेर मुलाहिज़ा फरमाए बतौर खास। ज़बां से इश्क का इज़हार करना है आसान, ज़बां से इश्क का इज़हार करना है आसान। कलेजा चाहिए मीसम साशिकी के लिए, और ये शेर भी बता रहे खास मुलाहिज़ा फरमाए। जल्दी जल्दी ये शेर भी मुलाहिज़ा फरमाए। अंधेरे अंधेरे हो गए हैरान देख कर ये समा, अंधेरे हो गए हैरान देख कर ये समा, अरे चराग गुल किया सरवर ने रोशनी के, चराग गुल किया सरवर ने रोशनी के, अंधेरे हो गए हैरान देख कर गुल किया सरवर ने रोशनी के लिए। और ये शेर भी आप बता रहे खास मुलाहिज़ा फरमाए। जमीने करबला वाहिद जमीन ऐसी है, जमीने करबला वाहिद वाहिद जमीन ऐसी है, अरे जहाँ पे मौत भी आती है जिंदगी के, जमीने करबला वाहिद जमीन ऐसी है, जमीने करबला वाहिद जमीन ऐसी है, रे जहाँ पे मौत भी आती है जिंदगी के लिए।
یہاں پہ موت بھی. اور آخری شعر شعر پہ بطور خاص ملاحظہ فرما لیں آخری شعر. غم حسین رویا کرو مسلمانو, غم حسین میں رویا کرو مسلمانو, غم حسین میں رویا کرو مسلمانو. یہ اچھا نسخہ ہے آنکھوں کی روشنی کے لیے. اور مکتبی ملاحظہ فرما لیں. سجے گی حشر میں جب محفل علی آباد, سجے گی حشر میں جب محفل علی آباد, بلایا جائے گا مجھ کو سخنوری کے لیے. بلایا, بہت شکریہ. مولائے کائنات فرماتے ہیں کہ مومن میری مٹی اور میرے منہ سے, مومن میری مٹی اور میرے منہ سے اس کی نفرت ہے, اور میں جانتا ہوں کہ میری محبت کی وجہ سے اس کے اوپر ظلم ہوتا ہے, اسی لیے لازم ہے کہ اس کا احترام کیا جائے. آئیے اسی سلسلے کو میں آگے بڑھاتے ہوئے جناب شاہد علی صاحب اور اس کے بعد توفیق صاحب. میں سلسلے کو بہت تیزی سے لے کے چل رہا ہوں, سب کو پڑھاؤں گا ان شاء اللہ. میری نگاہیں وکیل صاحب پہن لے, صاحب پہن لیے. وکیل صاحب اجازت چاہتے ہیں. علم جری کا اٹھانا کوئی مذاق ہے کیا؟ بطور خاص مطلب سماعت کریں. علم جری کا اٹھانا کوئی مذاق ہے کیا؟ عزا کا فرش بچھانا کوئی مذاق ہے کیا؟ علم جری کا اٹھانا کوئی مذاق ہے کیا؟ عزا کا فرش بچھانا کوئی مذاق ہے کیا؟ علی کے عشق نے میثم کو حوصلہ بخشا. علی کے عشق نے میثم کو حوصلہ بخشا, وگرنہ دار پہ جانا کوئی مذاق ہے کیا؟ وگرنہ دار پہ جانا کوئی مذاق ہے کیا؟ وگرنہ دار پہ جانا کوئی مذاق ہے کیا؟ اور نصیب حور تھا, نصیب حور تھا جو لوٹ آیا باب دوزخ سے. نصیب حور تھا جو لوٹ آیا باب دوزخ سے, وہاں سے لوٹ کے آنا کوئی مذاق ہے کیا؟ وہاں سے لوٹ کے آنا کوئی مذاق ہے کیا؟ یہ شعر بطور خاص سب کے حوالے سے نظر کر رہا ہوں. کچھ اچھا ہو گیا ہوگا تو دعا سے نوازیے گا کہ یہ پنجتن کا جہاں قربت بطول سے ہے, یہ پنجتن کا جہاں قربت بطول سے ہے, ہمیں جہاں سے مٹانا کوئی مذاق ہے کیا؟ ہمیں جہاں سے مٹھانا کوئی مذاق ہے کیا؟ ایک مطلب دو تین شعر اور. کہ علی کو چھوڑ کے جیتا ہے جو کسی کے لیے, علی کو چھوڑ کے جیتا ہے جو کسی کے لیے, حیات موت ہے گویا اس آدمی کے لیے. علی کو چھوڑ کے جیتا ہے جو کسی کے لیے, حیات موت ہے گویا اس آدمی کے لیے. حسین حبیب ابن مظاہر نے بطور خاص کہ حبیب ابن مظاہر نے شہ سے فرمایا یہ زندگی تو بہت کم ہے دوستی کے لیے. حبیب ابن مظاہر نے شہ سے فرمایا
ये ज़िंदगी तो बहुत कम है दोस्ती के लिए। और आखिरी शेर और ज़हमत तमाम के मज़ारे जहरा के ढाने का कोई गम ही नहीं, मज़ारे जहरा के ढाने का कोई गम ही नहीं, हमेशा तरसोगे तुम लोग बाबरी के लिए। आइए इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए जनाब तौफीक साहब को आवाज़ दूँ कि वो आ पाता है वहाँ अपने मंजूर में उड़ाने की नजर से। जनाब तौफीक साहब दूर नजर पाएंगे वैसे बकवास चार मिसरे इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के हवाले से। कांपा भी पढ़ रहा है कसीदा हुसैन का, कांपा भी पढ़ रहा है कसीदा हुसैन का, एक इनकलाब लाएगा सजदा हुसैन का, काबा भी पढ़ रहा है कसीदा हुसैन का। मैं मांगता हूँ खालिक अकबर से ये दुआ, मैं मांगता हूँ खालिक अकबर से ये दुआ, मिल जाए हर कदम पे सहारा हुसैन का, काबा भी पढ़ रहा है सलवात पढ़े पर मोहम्मद वाले। एक मतला दो तीन शेर इमाम हुसैन अलैहि सलाम के हवाले से। नारे हैदरी नारे, घर में बिछाओ फर्शे वेला आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्शे वेला आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्शे वेला आए हैं हुसैन, दीन खुदा की है जो बिना आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्श वेला आए हुसैन, घर में बिछाओ फर्श वेला आए हैं हुसैन। शेर समाप्त करिएगा। मांगता हूँ मांगना है जो मांग लो फर्श महफिल पर, मांगना है जो मांग लो फर्श महफिल पर, मांगना है जो मांग लो फर्शे महफिल पर, होगी यहाँ मकबूल दुआ आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्शे वेला आए हैं हुसैन। बोला अब्बास के हवाले से कि जिस घर में अब्बास का होता है चर्चा, जिस घर में अब्बास का होता है चर्चा, जिस घर में अब्बास का होता है चर्चा, उनके घरों में सुबह मसा आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्श वेला आए हैं हुसैन। नूर खुदा का पांचवा नूर आ जाया है, नूर खुदा का पांचवा नूर आ जाया है, नूर खुदा का पांचवा नूर आ जाया है, घर में करो महफिल बरपा आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्श वेला आए हैं हुसैन। आखिरी शेर समाप्त करें कि दर से नबी के खाली जो लौटे राही, दर से नबी के खाली जो लौटे राही, दर से नबी के खाली जो लौटे राही, करने पे सर राहिब को अता आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्श वेला आए हैं हुसैन। और मक्ता समाप्त करें कि अहले वेला ने पाई है तौफीक वसीम,
अहले वला ने पाई है तौफीक वसीम, अहले वला ने पाई है तौफीक वसीम, खुशियों का रोशन हो दिया आए हैं हुसैन, खुशियों का रोशन हो दिया आए हैं हुसैन, घर में बिछाओ फर्श वला आए। ये जनाब तौफीक साहब इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए बेहतरीन आवाज के मालिक जनाब नजर करदिया साहब, बेहतरीन फिक्र बेहतरीन आवाज जनाब नजर करदिया साहब से दरखास्त है कि आप आए। देखिए हमारे फेहरिस्त जनाब गौहर साहब भी हैं, जनाब राशिद इंजीनियर साहब भी हैं और जनाब जैनब साहब भी हैं, सकीम साहब के भी निगाह हैं हर तरफ इंशाल्लाह। मैं सब हज़रत सलवात पढ़ दें। एक मतलब तीन चार से देखेंगे अता भाई। हर गमें जान को कलेजे से लगाया किसने, के हर गमें जान को कलेजे से लगाया किसने, कि हर गमें जान को कलेजे से लगाया किसने, दीने इस्लाम बता तुझको बचाया किसने, दीने इस्लाम बता। अदा सलवात पढ़ते बहुत बोलने रुग में जान को कलेजे से लगाया किसने, कि हर गमे जा कलेजे से लगाया किसने, दीने इस्लाम बता तुझको बचाया किसने, दीने इस्लाम बता तुझको बचाया किसने, ओ करबला तू कि करबला तू ही बता के करी सोने वालों को सलीके से जगाया किसने, सलीके से जगाया किसने, शेर देखें बदल का कि आलमे इमकान तेरे इंसानों में। बिलाल भाई देखेंगे के बोल आलमे इमकान तेरे इंसानों में, कि बोल आलमे
اپنا وعدہ کہ اپنا وعدہ تہے شمشیر نبھایا کس نے اپنا وعدہ تہے شمشیر نبھایا کس نے ہر غم جان کو کلیجے سے لگایا کس نے حضرت سلوات پڑھ دیں کہ بجھتے چہرے بھی ضیا بار نظر آتے ہیں کہ بجھتے چہرے بھی ضیا بار نظر آتے ہیں ان کی بے آبی کو پر نور بنایا کس نے ان کی بے آبی کو پر نور بنایا کس نے اور آخری شعر کی زحمت ہے بلال بھائی دیکھیں گے آخری شعر زحمت دے رہے ہیں کس شعر کی طرح ضعیفوں نے چڑھائی تیوری شیر کی طرح ضعیفوں نے چڑھائی تیوری ہر قدم حوصلے جان کو بڑھایا کس نے ہر قدم حوصلے جان کو بڑھایا کس نے بہت بہت شکریہ تھا یہ تو جناب نظر کرتی ہیں صاحب جو بار کا ہے امام نے منظور جو شہادتوں کا سلسلہ تھا چھ ماہ کے ابھی مستر کا جو جوش تھا وہی جوش ابھی یہ ہے معرفت کی منزل سے کہتے ہیں کہ چھ ماہ کا چشمہ نکالے اور ابھی بھی نکالے تو آئیے اسی سلسلے کو میں آگے بڑھاتے ہوئے ناز حسین صاحب نہیں تو بلال صاحب ناراض ہو جائیں گے ہمارے گھومنے والوں کو آپ بناتے ہیں حاضر محفل السلام علیکم سب سے پہلے اس جشن کی جو ہے مبارک بات آپ کو پیش کرتا ہوں درخواست ہے کہ اگر آپ لوگ فرش محفل پر آ جائیں لیکن یہ وہ فرش ہے جہاں پر کہ اہل بیت ایک نعرہ سلوات بلند جو اب کئی بات ہی نہیں سکتے سکینہ نجات سے ہو تو آپ لوگ برائے کرم آپ لوگ فرش محفل پر مطلب دیکھیے بلال صاحب بطور خاص مطلب دیکھیے گا سجدے کا وقت آیا تو ٹھہرے نہ زین پر بطور خاص ایک ایک مصرع توجہ چاہتا ہوں سجدے کا وقت آیا تو ٹھہرے نہ دین پر احسان اور بڑھ گیا سرور کا دین پر سجدے کا وقت آیا تو ٹھہرے نہ دین پر احسان اور بڑھ گیا سرور کا دین پر
और ये देखिए शेर जनाब अब्बास के हवाले से है, अब्बास को दिया था अमानत के तौर पे, बिलाल साहब बतौर खास एक एक मिसरा बतौर खास देखिए, अब्बास को दिया था अमानत के तौर पे, अब्बास को दिया था अमानत के तौर पे, जहरा को एतमाद था उम्मुल बनीन पर, अब्बास को दिया था अमानत के तौर पर, जहरा को एतमाद था उम्मुल बनीन पर। और ये शेर देखेगा, आया था इम्तिहान में झूले को छोड़कर, आया था इम्तिहान में झूले को छोड़कर, नजरें थी अंबिया की उसी नाज़नीन पर, आया था इम्तिहान में झूले को छोड़कर, नजरें थी अंबिया की उसी नाज़नीन पर, सजदे का वक्त आया तो ठहरे नाज़नीन पर। और आखिरी शेर देखिएगा, बेचैन थी जमीन कि चश्मे निकाल दूं, बेचैन थी जमीन कि चश्मे निकाल दूं, बेचैन थी जमीन कि चश्मे निकाल दूं, असगर ने पाँव ही ना रखे जमीन पर, असगर ने पाँव ही ना रखे जमीन पर। चश्मे निकाल दूं, बेचैन थी जमीन कि चश्मे निकाल दूं, असगर ने पाँव ही न रखे जमीन पर, सजदे का वक्त आया तो ठहरे नाज़नीन पर, एहसान और बढ़ गया सरवर का दीन पर। नारे सलवात। जो हजरत बाहर तशरीफ फरमा है उसे दरख्वास्त है कि फर्श का कृपा आ जाए, और गेट के बगल में फेसबुक की जानी से वहाँ पर फ्रूट का जो है स्टॉल लगा हुआ है, जिसपे वहाँ पे राजा साहब और दिगर जो है किसान वगैरह लगे हुए हैं, और हमारे बीच में शौकत अली मुल्ला भाई हैं, जैसे शाही साहब जो हमारे लोगों के सेक्रेटरी हैं, और दिगर होते दौरान की जानी से तमाम मोमिन के दाम का इंतजाम है। कुछ देर बाद ये दाम का जो इंतजाम है अपनी डिग्री शुरू हो जाएगा। आप लोग नजर मौला चखने के बाद ठीक है। एक मतलब और चार पांच शेर की जहमत है। मेदी भाई मतलब बतौर खास समाप्त कीजिएगा। दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर, समाप्त कीजिएगा मेदी भाई। दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर, बनता नहीं वली कोई ऐसा किए दरवाज़े हुसैन पे सजदा किए बगैर, बनता नहीं वली कोई ऐसा किए बगैर। यहाँ से शेष समाप्त कीजिएगा मौला अब्बास के हवाले से। अब्बास वो जरी है जो मैदान जंग में, अब्बास वो जरी है जो
जंग में लड़ता है बाजुओं पे भरोसा किए बगैर, लड़ता है बाजुओं पे भरोसा किए बगैर। शेर समाप्त करिएगा जनाब अली असगर के हवाले से। 9 लाख सर झुके हैं तबस्सुम के सामने, 9 लाख सर झुके हैं तबस्सुम के सामने, असगर ने जंग जीत ली हमला किए बगैर, असगर ने जंग जीत ली हमला किए बगैर। शेर ये भी बतौर खास समाप्त कीजिएगा हजरत। अल्लाह कह रहा है तवल्ला नहीं कबूल, अल्लाह कह रहा है तवल्ला नहीं कबूल, जहरा के दुश्मनों पे तबर्रा किए तवल्ला नहीं कबूल, जहरा के दुश्मनों पे तबर्रा किए बगैर। आखिरी इमाम इमाम के हुज्जत इमाम हुज्जत के हवाले से एक शेर एक सलवात पढ़िए अजमत आले मोहम्मद के। आप कायम न ज़ुल्फ़िकार रखेंगे नियाम में, कायम न ज़ुल्फ़िकार रखेंगे नियाम में, अब्बास के कलेजे को ठंडा किए के कलेजे को ठंडा किए बगैर। आखिरी शेर समाप्त कीजिएगा हजरत। दफनाना मुझको जल्द अली होंगे मुंतज़िर, दफनाना मुझको जल्द अली हो इंतजार किसी का किए बगैर, ऐ लोगो इंतजार किसी का किए बगैर। हमारी फेहरिस्त में एक ऐसा शायर जो कि वाकई जौनपुर की महफिलों की इस वक्त जीनत है, उसके पास वक्त भी नहीं है। जनाब जमीर साहब से मेरी दरख्वास्त है, आओ चार मिसाल समाप्त कीजिए। तनवीर भाई सुनिएगा। उल्फते आले नबी में जो भी सोचा हो गया, उल्फते
आले नबी में जो भी सोचा हो गया, उल्फते आले नबी में जो भी सोचा हो गया, रखा कागज पे कलम फौरन कसीदा हो गया। उल्फते आले नबी में जो भी सोचा हो गया, उल्फते आले नबी में जो भी सोचा हो गया, रखा कागज पे कलम, रखा कागज पे कलम फौरन कसीदा हो गया। उल्फते आले नबी में जो भी सोचा हो गया, रखा कागज पे कलम फौरन कसीदा हो गया। लहजे लहजे हैदर में, लहजे हैदर में ज़ैनब का जो खुतबा हो गया, लहजे हैदर में ज़ैनब का जो खुतबा हो गया, शाम के दरबार में कोहराम बरपा हो गया। लहजे हैदर में ज़ैनब का जो खुतबा हो गया, लहजे हैदर में, लहजे हैदर में ज़ैनब का जो खुतबा हो गया, शाम के दरबार में कोहराम बरपा हो गया, शाम के दरबार में कोहराम बरपा हो गया, कि हश्र तक होता रहेगा रोशनी का तज़किरा। सुनिएगा, हश्र तक होता रहेगा रोशनी का तज़किरा, आ गए सरवर ज़माने में उजाला हो गया, आ गए सरवर ज़माने में उजाला हो गया, हश्र तक होता रहेगा रोशनी का तज़किरा, आ गए सरवर जमाने में उजाला हो गया। एक मतलब दो शेर और हजरात समाप्त कीजिए, जहमत तमाम। जब जब हुसैन इब्ने अली की लफ्ज़े मिद्दत हो गई, जब हुसैन इब्ने अली की लफ्ज़े मिद्दत हो गई, पास मेरे देख लो ईमा की दौलत हो गई। जब हुसैन इब्ने अली की लफ्ज़े मिद्दत हो गई, पास मेरे देख लो ईमा की दौलत हो गई। जब अंधेरा छोड़ के मैं रोशनी में आ गया, जब जब अंधेरा छोड़ के, जब अंधेरा छोड़ के मैं रोशनी में आ गया, तो बहुत लोगों से मुझसे भी अदावत हो गई। जब अंधेरा छोड़ के मैं रोशनी में आ गया, जब अंधेरा छोड़ के मैं रोशनी में आ गया, जब अंधेरा छोड़ के मैं रोशनी में आ गया, तो बहुत लोगों से मुझसे भी अदावत हो गई, तो बहुत लोगों से मुझसे भी अदावत हो गई। पंजतन पूरे हुए जिब्रील ने आकर कहा, पंजतन पूरे हुए जिब्रील ने आकर कहा, आ गए सरवर मुकम्मल बज़्म इस्मत हो गई, आ गए सरवर मुकम्मल बज़्म इस्मत हो गई, कि जब लिखा मैंने कसीदा हजरत शब्बीर का, जब लिखा मैंने कसीदा हजरत शब्बीर का, देखते ही देखते मेरी भी शोहरत हो गई। जब लिखा मैंने कसीदा हजरत शब्बीर का, देखते ही देखते मेरी भी शोहरत हो गई, देखते ही देखते मेरी भी शोहरत हो गई। आज कल्लू के इमामबाड़े में आया है ज़मीर, आज कल्लू के इमामबाड़े में आया है ज़मीर, आज कल्लू के इमामबाड़े में आया है ज़मीर, आए हुसैन इब्ने अली मेरी इबादत हो गई, आए हुसैन इब्ने अली, आज कल्लू के इमामबाड़े में आया है ज़मीर, आज कल्लू के इमामबाड़े में आया है ज़मीर, आज कल्लू के इमामबाड़े में आया है ज़मीर, आए हुसैन इब्ने अली मेरी इबादत हो गई, आए हुसैन इब्ने अली मेरी इबादत हो गई। आसमानों का सफ़र, आसमानों का सफ़र करने लगा तेरा ज़मीर, जब हुसैन इब्ने अली तुमसे मोहब्बत हो गई। ये है जनाब ज़मीर साहब, हमारी प्लेलिस्ट में एक नौजवान शायर जनाब वसी जौनपुरी ने मेरी दरख्वास्त है कि वो आए और बारगाह इमाम में मंजूर नजराने के लिए पेश करें। हाजिर महफिल, सलाम अलैकुम, आपको इस जश्न का मुबारकबाद पेश करता हूँ। चार मिसरे के हवा के दोनों बेटे भी एक सा ना हो सके,
कि हव्वा के दोनों बेटे भी एक साथ ना हो सके, एक को हसद ने नार का राही बना दिया। कि हव्वा के दोनों बेटे भी एक साथ ना हो सके, एक को हसद ने नार का राही बना दिया। पाला था चार बेटों को उम्मुल बनीन ने, के पाला था चार बेटों को उम्मुल बनीन ने, चारों को करबला का सिपाही बना दिया, चारों को करबला का सिपाही बना दिया। नारे सलवार, चारों को करबला का सिपाही बना दिया। नारे सलवार सारा दें। के जो बोल पाए सरेदार कोई है ही नहीं, के जो बोल पाए सरेदार कोई है ही नहीं, जहाँ में मी समय तमार कोई है ही नहीं। के जो बोल पाए सरेदार कोई है ही नहीं, जहाँ में मी समय तमार कोई है ही नहीं। वो कह रहे थे कि फर्रार कोई है ही नहीं, मगर फुरात के इस पार कोई है ही नहीं, मगर फुरात के इस पार कोई है ही नहीं। तो उठा के रखा है 1400 साल से परचम, उठा के रखा है 1400 साल से परचम, तुम्हारे जैसा आलमदार कोई है ही नहीं, तुम्हारे जैसा आलमदार कोई है। नारे सलवात, के तेवर तो बहुत वक्त की रफ्तार के बदले, के तेवर तो बहुत वक्त की रफ्तार के बदले, लेकिन न कदम शह के आजादार के बदले। के तेवर तो बहुत वक्त की रफ्तार के बदले, लेकिन न कदम शह के आजादार के बदले। सूली पे चढ़ा के जहां देख चुका है, के सूली पे चढ़ा के जहां देख चुका है, जज्बात कहां मी समय तमार के बदले, जज्बात कहां मी समय तमार के बदले। तो सलमान मुबारक सफ़े नूर में शिरकत, सलमान भाई के सलमान मुबारक सफ़े नूर में शिरकत, क्या तूने शरफ पाया है किरदार के बदले, क्या तूने शरफ पाया है किरदार के बदले। तो शेर के आजाद के बच्चों की हिफाजत के लिए ज़ैनब मुस्तर, क्या कहना है, क्या कहना के बच्चों की हिफाजत के लिए ज़ैनब मुस्तर। अरे पहरे पे है मौजूद अलमदार के बदले, पहरे पे है मौजूद अलमदार के बदले। तो अंगड़ाइयाँ लेते जो अली असगर को देखा, के अंगड़ाइयाँ लेते जो अली असगर को देखा, कुदरत ने हंसी बख्श दी तलवार के बदले, कुदरत ने हंसी बख्श दी तलवार के बदले। नारे सलवार, ये थे जनाब वसी साहब, हमारी फेहरिस्त में एक नौजवान शायर और बेहतरीन आवाज का मालिक जनाब नजफ साहब से दरख्वास्त है। देखिए बाहर जो है अभी हमारे बड़े भाई लोगों के सरदर शौकत अली मीना साहब ने बताया है कि बाहर जो है वो इश्तार लग चुका है, जो हजरात को नजर मौला जो है चलना है पूरा मुकम्मल तरीके से चलने वाला मामला है। उनको लफ्जी मानो के इसी तरह कहा जाता है, मगर अमलदान का मुकाम है जो हजरात है वो जाके और इंशाल्लाह 11 बजे तक जो है ये महफिल चलेगी, उसके बाद फौरन नजर तस्वीर पर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात पर मतलब चंद शेर समाप्त करें। हजरात कि जहरा तेरे बच्चों से जिसे प्यार नहीं है, मतलब बतौर खास समाप्त करें हजरात। जहरा तेरे बच्चों से जिसे प्यार नहीं है, जहरा तेरे बच्चों से जिसे प्यार नहीं है, अरे वो खुल्द में जाने कभी हकदार नहीं है, खुल्द में जाने कभी हकदार नहीं है। तनवीर भाई शेर देखिएगा बिलाल भाई, कि जो सामने आएगा उसे मौत मिलेगी, जो सामने आएगा उसे मौत मिलेगी। अरे ये
मौत मिलेगी। ये जंग का मैदान है, बाजार नहीं है। ये जंग का मैदान है, बाजार नहीं है। आखिरी के दौर से समाप्त कर लें, आपकी जहमत तमाम। बिलाल भाई, गाजी ने कहा ये तो गनी मत है लईनो। बताओ रे खास, गाजी ने कहा ये तो गनी मत है लईनो। अरे नैजा है मेरे हाथों में, तलवार नहीं है। नैजा है मेरे, गाजी ने कहा ये तो गनी मत है लईनो। अरे नैजा है मेरे हाथों में, तलवार नहीं है। नैजा है मेरे हाथों में, तलवार नहीं है। आखिरी शेर समाप्त कर लिए हजरत, कि जो मजलिस शबीर में करते हैं सियासत, जो मजलिस शबीर में करते हैं सियासत। अरे मौला हजादार नहीं है। बहुत बहुत शुक्रिया। इस महफिल को राना के शबाब तक पहुंचाने के लिए मैडम साहब कसीदा पेश कर रहे थे, यानी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए हमारी महफिल का एक बेहतरीन शायर जिसकी बेहतरीन आवाज की है जनाब फैजी हाजरीन महफिल। हाजरीन महफिल सलामुन अलैकुम। नारे सलवात, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। हाजरीन महफिल सलामुन अलैकुम। हजरात एक मतला छह शेर मुलाहदा फरमाएंगे। मलक भी खुशियां मना रहे हैं, मलक भी खुशियां मना रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। हजरात विलादत के पसे मंजर में शेर मलहदा फरमाएंगे कि मलक भी खुशियां मना रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। हम अपने घर को सजा रहे हैं, हम अपने घर को सजा रहे हैं, हम अपने घर को सजा रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। और देखेंगे हजरत, खड़े हैं जिब्री ले सर झुकाए, खड़े हैं जिब्रील सर झुकाए, खड़े हैं जिब्रील
ले खड़े हैं जिब्रील सर झुकाए, खड़े हैं जिब्रील सर झुकाए, हम अपनी पल के बिछा रहे हैं हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। मुलाहिज़ा फरमाएंगे हजरत, मैं दूंगा राहिब को साथ बेटे, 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 वो मुस्कुरा कर बता रहे हैं हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। मुलाहिज़ा फरमाएंगे हजरत, तड़प रहा है हबीब का दिल, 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 मका की छत पर वो आ रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। ये शेर बतौर ख़ास है, शाद फितर से खबर ये सुनकर, है शाद फितर से खबर ये सुनकर, है शाद फितर से खबर ये सुनकर, रसूल झूला झूला रहे, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, है शाद फितर से खबर ये सुन कर, रसूल झूला झूला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। आखिरी शेर मुलाहिज़ा फरमाएं, यही है दीन खुदा का ज़ामिन, यही है दीन खुदा का ज़ामिन, यही है दीन खुदा का ज़ामिन, ये सोच कर मुस्कुरा रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। और मक्ते का शेर मुलाहिज़ा फरमाए, कि हुसैन वो हैं सभी की कश्ती, हुसैन वो हैं सभी की कश्ती, हुसैन वो हैं सभी की कश्ती, कनारे फैजी लगा रहे, कनारे फैजी लगा रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं, हुसैन तशरीफ ला रहे हैं। बर मोहम्मद वाले मोहम्मद सलवात। हजरात, ये थे मोहतरम जनाब फैज़ी जौनपुरी साहब, जो बारगाह इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम में नजराना अकीदत पेश कर रहे थे। जो हजरात बाहर खड़े हुए हैं, यकीनन आप बाहर थकिन में खड़े हुए हैं, अगर थोड़ा सा करीब आ जाएंगे तो जो शायर आपसे रूबरू होना चाहते हैं वो बिल्कुल आपसे रूबरू हो जाएंगे। जो हजरात बाहर खड़े हुए हैं, अगर उनको लगे कि महफिल में बैठने का कुछ सवाब है तो वो यकीनन तशरीफ लाएँ। मैं एक ऐसे शायर को आपके हवाले करने जा रहा हूँ, ज़्यादा देर इज़ामत का वक्त नहीं है मेरे पास, बस इन चार मिसरों के साथ आवाज़ दे रहा हूँ आज के मुनाजा आज के हवाले से, कि प्यारे नबी की आँख का तारा हुसैन है, प्यारे नबी की आँख का तारा हुसैन है, हम क्या हैं अंबिया का सहारा हुसैन है,
प्यारे नबी की आंख का तारा हुसैन है, हम क्या है अंबिया का सहारा हुसैन है, तो हमने ये कब कहा कि हमारा हुसैन है। भाई बहुत दूर तक मैसेज जा रहा है, दो दो लाइव टेलीकास्ट हो रहा है, हमने ये कब कहा कि हमारा हुसैन है, हुर बन के आओ तो तुम्हारा हुसैन है, हुर बन के आओ, हुर बन के आओ तो तुम्हारा हुसैन है। इंजीनियर राशिद साहब आपसे रूबरू होने जा रहे हैं, बस इस सिलसिले का ये आखिरी शेर, हमने ये कब कहा कि हमारा हुसैन है, हुर बन के आओ तो तुम्हारा हुसैन है, तो कल कल करबला के दश्त में पहचानते न थे, अब सब ये कह रहे हैं हमारा। कल करबला के दश्त में आइए बहुत आइए जनाब राशिद इंजीनियर साहब रनू वाले से गुजारिश करें, बलंद तरीन सलवाज से इस्तकबाल करें। हाजरान बज़्म सलामुन अलैकुम। आप तमाम मोमिनीन को सबसे पहले तो इस जश्न की विलादत बसआदत इमाम हुसैन इब्ने अली और मौला अब्बास बहुत बहुत मुबारक हो। आइए बग़ैर किसी वक्त को ज़ाया किए हुए शेर पेश करता हूँ, मतलब बतौर ख़ास बिलाल भाई समाज फरमाइएगा कि रोशनी बज़्म की ऐसे भी बढ़ाकर देखो, रोशनी बज़्म की ऐसे भी बढ़ाकर देखो, आज जिंदा ही मुकस्सिर को जला कर देखो, आज जिंदा ही मुकस्सिर को जला कर देखो, तो तेवर का शेर देखिएगा कि काट दूंगा अभी हाथ ये गाजी की कसम, काट दूंगा अभी हाथ ये गाजी की कसम, काट दूंगा अभी हाथ ये गाजी की कसम, तुम अकीदे पे जरा उंगली उठा कर देखो, तुम अकीदे पे जरा उंगली उठा कर देखो, रोशनी बज़्म की ऐसे भी बढ़ा कर देखो, आज जिंदा ही मुकस्सिर को जला कर देखो, काट दूंगा अभी हाथ ये गाजी की कसम, तुम अकीदे पे ज़रा उंगली उठा कर देखो, अर्श वाले तुम्हें देखेंगे बड़ी इज्जत से, अर्श वाले तुम्हें देखेंगे बड़ी इज्जत से, फर्श से चुनकर तबर्रुक कभी खा कर देखो, फर्श से चुनकर तबर्रुक कभी खा कर देखो, तो हुब्बे दुनिया में रहोगे तो खलल आएगा, हुब्बे दुनिया में रहोगे तो खलल आएगा, शेख को देखो तो हर एक चीज भुला कर देखो, शेख को देखो तो हर एक चीज भुला कर देखो, तो रब है नाराज तो मायूस ना हो ऐ फितरुस। देखे ये उन लोगों के लिए भी एक नुस्खा है जिनको लगता है कि उनके गुनाह बहुत हो गए हैं और मासियत के वजह से रब्बुल इज़्ज़त उनकी दुआ नहीं कबूल कर रहा है, तो ये नुस्खा है कि इमाम हुसैन को वसीला बनाएं, इंशाअल्लाह आपके गुनाहों और कोताहियों को परवरदिगार दरगुजार करेगा और आपकी हाजात को पूरा करेगा। शेर समाज फरमाइएगा वकील साहब के, रब है नाराज तो मायूस ना हो ऐ फितरुस, रब है नाराज तो रब है नाराज तो मायूस ना हो ऐ फितरुस, जाओ शब्बीर के झूले को झुला कर देखो, जाओ शब्बीर के झूले को झुला कर देखो। बाबा से बुलंद सलवात। मुसद्दस के चंद बंद पेश करता हूँ बतौर खास समाअत फरमाइएगा। बाहर जो हजरात माशाल्लाह से तादे नज़र मौजूद हैं उनसे भी चाहूँगा कि वो इस जश्न में जुड़ जाएं और अपनी दाद तहसीन वहीं से देते रहें और सवाब में शामिल होते रहें। आइए एक बार फिर इबादत में शामिल होइए, दुरूद पढ़िए बाबा से बुलंद सलावत। अफकारे किरदिगार की तनवीर है हुसैन, अफकारे किरदिगार की तनवीर है हुसैन, ईसारे बूतुराब की तस्वीर है हुसैन, ईसारे बूतुराब की तस्वीर है हुसैन, हल्के सितम पे सब्र की शमशीर है हुसैन, हल्के सितम पे सब्र की शमशीर है हुसैन,
कुल अंबिया के ख्वाब की ताबीर है हुसैन। तो बैत समात फरमाइएगा कि आदम कभी रसूल कभी बू तुराब है, आदम कभी बतूल कभी आदम कभी रसूल कभी बू तुराब है, मेरा हुसैन दीन खुदा का शबाब है, मेरा हुसैन दीन खुदा का शबाब है। जो है जबीन नूर की तहरीर वो हुसैन, जो बन गया रसूल का तकदीर वो हुसैन, जो मकसद खुदा की है तस्वीर वो हुसैन, जिसने पिनाई कुफ्र को जंजीर वो हुसैन। तो बागे बहिश्तो खुल्द का ये ताजदार है, बागे बहिश्तो खुल्द का ये ताजदार है, इसके ही दम से बागे अजा में बहार है, इसके ही दम से बागे अजा में बहार है। कायम इसी से मजहब अहमद की है बका, कायम इसी से मजहब अहमद की है बका, हासिल है इसको मर्ज ये अल्लाह मुस्तफ़ा, ये नूरे ऐन है शहे दुलदुल सवार का, ये नूरे ऐन है शहे दुलदुल सवार का, बख्शा है किरदिगार ने इसको वो हौसला। तो बैत समात फरमाइएगा कि हैं हम कनार औज सुरैया के औज से, है हम किनार औजे सुरैया के औज से, चाहे तो ले खिराज समंदर की मौज से, चाहे तो ले खिराज समंदर की मौज से। तो सिक्का जमा हुआ है दिले शज जहद पर, सिक्का जमा हुआ है दिले शज जहाद पर, गालिब है इसका रौब हयातो ममात पर, गालिब है इसका रौब हयातो ममात पर, ये गामजन हमेशा तराहे सिबात पर, एहसान इस गरीब का है कायनात पर। तो ये तश्न काम नहरे लबन का अमीर है, ये तश्न काम नहरे लबन का अमीर है, ये तश्न काम नहरे लबन का अमीर है, जंजीर गम इसके ज़माना असीर है, जंजीर गम में इसके ज़माना असीर है। आखिरी बन समाज फरमाइएगा कि सहरा को जिसने गुलशन व जन्नत बना दिया, सहरा को जिसने गुलशन जन्नत बना दिया, दोषे हवा पे जिसकी वफा का जला दिया, शाहनशाही का सर को कदमों पर झुका दिया, जिसने चरागे बैयत फासिक बुझा दिया। तो जिक्रे यजीद दर से नापायद हो गया, जिक्रे यजीद दर से नापैद हो गया, नामे हुसैन जिंदा जावेद हो गया, नामे हुसैन जिंदा जावेद हो गया। बाबा से बुलंद सलवात। देखिए 11 बजे का वक्त है नजर का, मैं आपको बता दूं कि कल भी प्रोग्राम है, इसके बाद उनकी अपनी सजावट होती है रात तक, तो मैं ये नहीं चाहता हूँ कि महफिल में कोई ताकत, मैं बिल्कुल वक्त नहीं देना सुना रहा हूँ, मगर अपने तमाम शोरा हजार से इतनी दरख्वास्त है, मतले से मफते तक का सफर मैं आइए इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए जनाब कौहर जौनपुरी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि आए और बारगाह इमाम में मंजूर नजराने की दर पेश करें। आप बनेंगे इंशाल्लाह। आज तो मजबूरी में सुनना है आप लोग को। एक ऐलान हजरत पहले समाप्त फरमा लें कि जश्न मुंतज़र जो हर साल छोटी लाइन के मंबारगा कदम रसूल पे होती थी, इस साल से वो महफिल कंचन बीबी के मंबारगा जो नवाब साहब की कोठी के सामने है वहाँ पे मुनक्किद की जा रही है 10 मार्च बाद नमाज ज़ुहरैन। आप तमाम हजरात से शिरकत की इस्तदवा है। चूँकि मेहदी भाई ने कैद लगा दिया 5-6 शेर, और दूसरी चीज़ की बहुत तगड़ा तगड़ा तरन्नुम तनवीर भाई सुन लिया, अब हमारी हिम्मत नहीं तनवीर में तरन्नुम में पढ़ें, इसलिए तहत में पढ़ेंगे मेहंदी भाई तो वक्त भी कम आएगा। मुलाय जफर में हुर सिबते पयंबर की तरफ देख रहा है, हुर सिबते पयंबर की तरफ देख रहा है,
हुर सिबते पैगंबर की तरफ देख रहा है, प्यासा है समंदर की तरफ देख रहा है। हुर सिबते पैगंबर की तरफ देख रहा है, प्यासा है समंदर के तरफ देख रहा है। शेर मुलाजा फरमाए कि नैजे की बुलंदी से कोई जीता हुआ सर, कि नैजे की बुलंदी से कोई जीता हुआ सर हारे हुए खंजर की तरफ देख रहा है। नैजे की बुलंदी से कोई जीता हुआ सर हारे हुए खंजर की तरफ देख रहा है। शेर बतौर खास के काबे की तरफ देख रही हैं ये नमाजें, के काबे की तरफ देख रही हैं ये नमाजें और काबा दर सरवर की तरफ देख रहा है। और काबा दर सरवर की तरफ देख रहा है, क्या काबे की तरफ देख रही हैं ये नमाजें, काबा दर सरवर की तरफ देख रहा है। जिस तारीख की मुनासबत से ये पूरा जश्न है, लिहाजा उस मुनासबत से शेर सुन लें कि काबे की तरफ देख रही हैं ये नमाजें, काबा दर खैबर की तरफ दर सरवर की तरफ देख रहा है। पर फितरू से बेपर को अता हो के रहेंगे, के पर फितरू से बेपर को अता हो के रहेंगे, पर फितरू से बेपर को अता हो के रहेंगे। गहवारे सरवर की तरफ देख रहा है, गहवारे सरवर की तरफ देख रहा है। शेर मुलादा फरमा लें, माशाल्लाह मजलिसी मजलिसुल लोग हैं हमेशा माशाल्लाह से। आप एक चीज़ ज़रूरी कहूँगा, इतना मजमा मिलता नहीं है सोसखानी में, यही एरिया कुछ हैं, दो चार लोग इधर के ही लोग रहते हैं, कि ये सरजमीन जौनपुर है जिसने एक मामूले से इंसान को, मैं कह सकता नहीं नहीं, मैं जो कहना चाह रहा हूँ मेहंदी भाई की, मैं एक मामूली सा इंसान जिसे कोई नहीं जानता था, लेकिन जिक्र मौला और आप सबकी दुआएं और मोहब्बतों ने मुझे अल्हम्दुलिल्लाह चार लोगों में पहचानवा दिया है। लिहाजा सुन लें दो तीन शेर बस, ये आप लोग की दुआ आप लोग की मोहब्बत मुलायदा फरमा लें कि पर फितर से बेपर को अता हो के रहेंगे। गहरवारे सरवर की तरफ देख रहा है, रूमाल में जहरा के पहुँच कर मेरा आंसू, रूमाल में जहरा के पहुँच कर मेरा आंसू खुद अपने मुकद्दर की तरफ देख रहा है, खुद अपने मुकद्दर की तरफ देख रहा है। शेर जल्दी मुलादा फरमा लें कि कुछ देर ठहर और खतीबे सरे नैजा सुने, के कुछ देर ठहर और खतीबे सरे नैजा अल्लाह तेरे सर की तरफ देख रहा है, कि अल्लाह तेरे सर की तरफ देख रहा है। हद हो गई, हालात हज़र नज़र में रखें कि हद हो गई नावाकिफ़े आदाब खिताबत, हद हो गई, हद हो गई, हद हो गई नावाकिफ़े आदाब खिताबत मासूम के मिंबर की तरफ देख रहा है, मासूम के मिंबर की तरफ देख रहा है, मासूम के मिंबर की तरफ देख रहा है। आखिरी शेर सुन लें कि आंखें मेरी कौसर की तरफ देख रही हैं, आंखें आंखें मेरे कौसर की तरफ देख रही हैं, आंखें मेरी कौसर की तरफ देख रही हैं, दिल साकिये कौसर की तरफ देख रहा है। मक्ता मुलायदा फरमा लें ये ताजे शहादत तो सजा ले मेरे मौला, ये कब से तेरे सर की तरफ देख रहा है। इस मक्ता मुलायदा फरमाएं क्या चीज़ है नैयर दरे हैदर की ग़ुलामी, जितने मौला के नौकर हैं माशाल्लाह से यहाँ से वहाँ तक सबकी जानिब से पेश कर रहा हूँ कि क्या चीज़ है नैयर दरे हैदर की ग़ुलामी, क्या चीज़ है नैयर दरे सरवर की ग़ुलामी, क्या चीज़ है नैयर दरे हैदर की ग़ुलामी, क्या चीज़ है नैयर दरे सरवर की ग़ुलामी। रिजवान भी कंबर की तरफ देख रहा है, रिजवान भी कंबर की तरफ देख रहा है। शुक्रिया। का एक वर्ष जिसमें तीन चार आधार उनके घर
कुछ पैसे हैं, आधार कार्ड बहुत ही जरूरी है किसी के लिए, तो लिहाजा कोई भी हमारे मोमिन व मोमिनात भाई को अगर मिले हो तो लिहाजा यहाँ पे पहुँचा दें ताकि मोमिना को जो है वो उनका पर्स दिया जा सके, 3-4 आधार कार्ड तक कई रंग का उनका पर्स है। तो आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए अमन जौनपुरी साहब से दरख्वास्त करूँगा कि देखिए भाई मतले से मफते तक का सफर 6 शेर का रखें तो ठीक 11 बजे नज़्र यहाँ पे दिलवा देंगे क्योंकि दूसरी महफिल भी कल यहाँ पे होगी। हज़रात महफिल सलामुन वालेकुम, आप सभी को दो शहज़ादों की बहुत बहुत मुबारकबाद हो। एक मतला 3-4 शेर है, पता करिएगा। फैसला बदला नहीं शबीर के जवार ने, शबीर के जवार ने, फैसला बदला नहीं शबीर के जवार ने, शबीर के जवार ने, फैसला बदला नहीं शबीर के जवार ने, रास्ता हट कर दिया है मौत की दीवार ने, मौत की दीवार ने, रास्ता हट कर दिया है मौत की दीवार ने, मौत की दीवार ने। और ये शेर देखिए खासकर, जज्बा शौके शहादत करबला में देखिए, करबला में देखिए, जज्बा शौके शहादत करबला में देखिए, मौत को भी मौत दे दी शाह के अंसार ने, शाह के अंसार ने, मौत को भी मौत दे दी शाह के अंसार ने, शाह के अंसार। ये शेर देखे खास करके, दफन कर दे घर में बैत का जनाजा ऐ यजीद, जनाजा ऐ यजीद, दफन कर दे घर में बैत का जनाजा ऐ यजीद, मार डाला है इसे शबीर के इनकार ने, शबीर के इनकार ने, हजरत अब्बास घर आते तो क्या होता वहाँ, क्या होता वहाँ, हजरत अब्बास गए आते तो क्या होता वहाँ, जब हिला कर रख दिया दरबार को बीमार ने, बीमार ने। और ये शेर देखिएगा कि सिर्फ चेहरा नहीं आवाज़ भी पर्दे में हो, आवाज़ भी पर्दे में हो, सिर्फ चेहरा नहीं आवाज़ भी पर्दे में हो, ज़ैनब कुबरा किया साबित तेरी गुफ्तार ने, साबित तेरी गुफ्तार ने। और मक्ता देखिए कस करके, कर रही है सारी दुनिया अब हमें झुक कर सलाम, अब हमें झुक कर सलाम, कर रही है सारी दुनिया अब हमें झुक कर सलाम, कितनी अजमत बख्श दी मोहसिन अली के प्यार ने, अली के प्यार ने। सलावत पर मोहम्मद वाले मोहम्मद। ये प्रोग्राम क्योंकि आज हमारे बीच में जौनपुर रजाकारों जनाब करीम भाई आईएन चैनल के जनाब हारिम साहब, अमर किसान के जनाब दानिश, ये तीनों लोग लाइन के विकास कर रहे हैं, जिन लोगों के रिश्तेदार पैरों में क्यों हैं या दूसरे शहर में हैं उनको इतला करते हैं ताकि इस प्रोग्राम को देख सकें। बेशक इन लोगों ने
जौनपुर की अदाई को दूसरे मुल्क में पहचानाया है, इस दावा जो उनको बाका है सदस्य मिलेगा। आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए जनाब एक थोड़ा सा मुश्ताक भाई बेचारे ये लोग हमारे वो लोग हैं कि हम जब पांच आदमी कभी मेहनत करते हैं मना कर मेरे बीच में हमारे छोटे भाई जनाब आरिफ साहब कैमरामैन भी हैं और यह हकीकत यह है कि बीबीसी के जो है ये संवाददाता भी हैं। छोटी सी उम्र में इन्होंने किताब भी लिखी है, बेशक अंजुमन जाफरी की जानिब से आपका जितना भी शुक्रिया अदा किया जाए कम है। चार विषय पेश करें अब हेलो चार मिसरे मौला अब्बास के हवाले एक नारे सलावत पढ़िए तमन्नाए मुर्तुजा अब्बास तमन्नाए मुर्तुजा अब्बास तू वफाओं का है खुदा अब्बास तू वफाओं का है खुदा अब्बास डूब सकती नहीं मेरी डूब सकती नहीं मेरी कश्ती लिख दिया मैंने इस पे अब्बास लिख दिया मैंने इस पे अब्बास। वकील साहब एक मतलब चंद से बस ज़्यादा नहीं दो से दो एक नारे सलवार पढ़िए मेरे हुसैन आए हैं हर सुबार है मेरे हुसैन आए हैं हर सुबार है घर फातिमा का देखिए जन्नत बेकार है घर फातिमा का देखिए जन्नत बेकार है। शेर पेश कर रहा हूँ हर वक्त देखते हैं वो सूरत हुसैन की हर वक्त देखते हैं वो सूरत हुसैन की मौला अली के दिल को सुकून करार है मौला अली के दिल को सुकून करार है दीदार करने आए हैं सब अंबिया यहाँ दीदार करने आए हैं सब अंबिया यहाँ सल्ले अला का शोर उठा बार बार है सल्ले दीदार करने आए हैं सब अंबिया यहाँ सल्ले अला का शोर उठा बार बार है। मक्के का सिर पेश कर रहे हैं आए हुसैन दहर में मुश्ताक मरहबा आए हुसैन दहर में मुश्ताक मरहबा पढ़िए कसीदा आपका आला वेकार है पढ़िए कसीदा आपका लालकार है। मैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए जनाब बिलाल साहब जो
खतीब भी हैं, उनसे दरख्वास्त करूँगा कि दुआएँ और बारगाह इमाम में मंजूर नजराने की पेश करें। और उसके बाद जनाब वसीम जो पूरी साहब तैयार है, उसके बाद थोड़ा सा पीछे कर, थोड़ा सा पीछे पीछे कर, पीछे उधर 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 वसीम भाई बस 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 हजरत जीते रहो मैं तमाम शोरा मर्दाना दरख्वास्त कर रहा हूँ कि मक्के से मक्के तक की दूरी सिर्फ 6 शेर या 7 शेर ताकि हम 11 बजे जो है न सुनते क्योंकि कल दूसरा प्रोग्राम है। बहुत जल्दी बगैर किसी तमहीद के, चूँकि जनाब मुश्ताक साहब ने जनाब अब्बास का तस्करा कर दिया और कल विलादत की भी तारीख है, तो मैं चाहिए रहा था कि मुसद्दस के एक बंद दो बंद पेश कर देता हूँ और उसके बाद आपकी खिदमत में जो शोरा इकराम है वो अपनी जिम्मेदारियों को पूरा करें। एक बुलंद तरीन सलवात भेजें मोहम्मद वाले मोहम्मद पर। ये मुसद्दस है बज़बान शहज़ादी ज़ैनब जनाब अब्बास की मदह। शहज़ादी ज़ैनब बयान कर रही है जनाब अब्बास की मदह बज़बान शहज़ादी ज़ैनब। शहज़ादी ज़ैनब क्या कह रही है? मैं हूँ ज़ैनब, मैं बताती हूँ कि क्या है अब्बास। मैं हूँ ज़ैनब, मैं बताती हूँ कि क्या है अब्बास। मेरे बाबा की दुआओं का सिला है अब्बास। थोड़ा सा बेदार होकर सुन लेंगे तो मैं दो बंद तक आप तक पहुँचा दूंगा। मैं हूँ ज़ैनब, मैं बताती हूँ कि क्या है अब्बास। मेरे बाबा की दुआओं का सिला है अब्बास। करबला के लिए शाहकार खुदा है अब्बास। करबला के लिए शाहकार खुदा है अब्बास। कर दीन फितरत की तरह सबसे जुदा है अब्बास। दीन फितरत की तरह सबसे जुदा है अब्बास। अब बैत यहाँ से मुलाहिज़ा फरमाए कि मेरे बाबा को अजब तोहफ़े रहमान मिला, बस में कुरान में कुरान को कुरान मिला। मेरे बाबा को अजब तोहफ़े रहमान मिला, बस में कुरान में कुरान को कुरान मिला। अब शहजादी ज़ैनब क्या कह रही है? फौज को मुखातिब करके आवाज़ दी, जिसमें ज़रूरत है वो आकर मेरे लश्कर से लड़े, जिसमें ज़रूरत है वो आकर मेरे लश्कर से लड़े, कासिम ओन मोहम्मद अली अकबर से लड़े, जिसमें ज़रूरत है वो आकर मेरे लश्कर से लड़े, कासिम ओन मोहम्मद अली अकबर से लड़े। बात तो तब है कि अब्बास दिलावर से लड़े, थोड़ा सा बेदार होके सुन ले, जिसमें ज़रूरत है वो आकर मेरे लश्कर से लड़े, कासिम ओन मोहम्मद अली अकबर से लड़े। बात तो तब है कि अब्बास दिलावर से लड़े, छोड़ो अब्बास को नन्हे अली असगर से लड़े। अरे भाई कोई शेर हल्के से पढ़ा जाए तो वो उतना ही वजी होता है। छोड़ो अब्बास को नन्हे अली असगर से लड़े तो लापता रन में कहां शेर हुआ करते हैं, शेर के घर में सभी शेर। शेर के बच्चे शेर के घर में सभी शेर हुआ करते हैं। बस ये एक बंद आप तक पहुंचाना है और उसी के लिए यहाँ तक मैं आपको लाया था। अब जल्दी जल्दी से आप तक पहुंचाने की कोशिश कर रहा हूँ कि जिसमें ज़रूरत है वो आकर मेरे लश्कर से लड़े, कासिम ओन मोहम्मद अली अकबर से लड़े। बात तो तब है कि अब्बास दिलावर से लड़े, छोड़ो अब्बास को नन्हे अली असगर से लड़े। लाफता रन में कहाँ शेर हुआ करते हैं, लाफता रन में कहाँ शेर हुआ करते हैं, शेर के घर में सभी शेर हुआ करते हैं, शेर के घर में सभी शेर हुआ करते हैं। बस यही बैत है जिसके लिए मैं आपको यहां तक लाया था। बस जल्दी से सुन ले कि ए जिगर खारा के पोते, ए लही इब्ने लही। नहीं है आप थोड़ा सा बेदार हो गए, बेदार होकर सुन ले। शहजादी ज़ैनब कह रही है ए जिगर खारा के पोते, ए लही इब्ने लही, तू मिटाएगा मेरे नाना मोहम्मद का ये दीन। आए हाय जरा सा बेदार होके सुन ले भैया, जिगर खाने के पोते, ऐ लही इब्ने लही, तू मिटाएगा मेरे नाना मोहम्मद का ये दीन, मेरे अब्बास के होते हुए ये मुमकिन ही नहीं। आए हाय, मेरे अब्बास के होते हुए मुमकिन ही नहीं। ऐ जिगर खाने के पोते, ऐ लही इब्ने लही, तू मिटाएगा मेरे नाना मोहम्मद का ये दीन, मेरे अब्बास के होते हुए मुमकिन ही नहीं। जो भूल से तू दश्त में
سینے پہ علم گاڑ دے غازی میرا۔ بہت شکریہ۔ یہ تھے جناب بلال صاحب۔ میں وسیم جونپوری صاحب سے درخواست کروں گا کہ بہترین فکر، بہترین آواز اور اس چھوٹی سی عمر میں اللہ نے ان کے اوپر اتنی رحمتوں کا دائرہ بڑھا دیا ہے کہ کچھ یہ دوسروں کو بھی اپنے کے دیتے ہیں۔ کم سے کم ہر محفل کے چار پانچ شاعر کو ایسے ہیں جو ان کا لکھا ہوا کلام پڑھ رہا ہے، یہ بہت بڑی بات ہے۔ سب سے پہلے آپ کو جناب وسیم جونپوری سے پیش کرتے ہیں۔ سب سے رتبہ ہے جدا عباس اور شبیر کا، کیا رقم ہو مرتبہ عباس اور شبیر کا، کیا رقم ہو مرتبہ عباس اور شبیر کا۔ اور یہاں سے شعر بطور خاص، ایک کے دم سے ہے سجدہ، ایک کے دم سے وفا، ایک کے دم سے ہے سجدہ، ایک کے دم سے وفا، کیا داغو شکریہ عباس اور شبیر کا، کیا ادا ہو شکریہ عباس اور شبیر کا۔ اور بغض رکھے گا جو ان سے جائے گا دوزخ میں، وہ فیصلہ اللہ کا عباس اور شبیر کا، فیصلہ اللہ کا عباس اور شبیر کا۔ اور آج شے آنے کو ہیں کل آئیں گے شیر جری، آج شے آنے کو ہیں کل آئیں گے شیر جری، ہر طرف چرچا ہوا عباس اور شبیر کا، ہر طرف چرچا ہوا عباس اور شبیر کا۔ اور مولا یہ کو مجمع ہے بتاؤ ایک خاص شعر ہے یہ کہ چودہ صدیوں سے زمانہ ڈھونڈتا ہے آج تک، چودہ صدیوں سے زمانہ ڈھونڈتا ہے آج تک، کوئی ثانی دوسرا عباس اور شبیر کا، کوئی ثانی دوسرا عباس اور شبیر کا۔ اور اس کلام کا آخری شعر بطور خاص، کہ نیکی حیبت سے لرزتا ہے یہ لشکر شام کا، نیکی حیبت سے لرزتا ہے یہ لشکر شام کا، ہے علی کا مار کا عباس اور شبیر کا، ہے علی کا مار کا عباس اور شبیر کا۔ اور مکتے کا شعر بھی بطور خاص، کہ گرمی محشر کا مجھ کو خوف ہو کیوں کر وسی، گرمی محشر کا مجھ کو خوف ہو کیوں کر وسیب، جب وسیلہ مل گیا عباس اور شبیر کا، جب وسیلہ مل گیا عباس اور شبیر کا۔ یہ تھے جناب وسیم جونپوری صاحب۔ دیکھیے تحسین شاہی صاحب کے مکان مسکونہ پر اسٹال لگا ہوا ہے کھانے کا، جو مومنی کو بھی کھانا ہو نظر مولا کا وہاں پر جا کے اپنا کام فرمائیں، اور ہمارے ماں بہنوں کے لیے، مومنات کے لیے پانچویں ہاتھ جو سامنے ہے وہاں پہ بھی چل رہا ہے، اور ہمارے فیس بک میسم بھائی اور مرزا راجہ صاحب جو ہیں اس وقت وہاں پہ فروٹ کا اسٹال لگا ہوا ہے۔ تمام جو ہے ہمارے نوجوان جو ہیں اس وقت تمام تحفے بھی لوگوں کو دے رہے ہیں، لہذا تمام امید جو آئے ہوئے ہیں وہ کم سے کم نظر مولا کا کھانے کے بعد ہی جائیں گے۔ مہدی زہری صاحب آپ سے درخواست ہے کہ آپ آئیں، اور یہ نحیف آواز کو ضائع مت کیجیے۔
कीजिएगा। मथुरे से मथुरे तक का सफर जो है छह शहर का। सिर्फ चार मिश्रा समाज का एक नारे सलवार भेजें हजरात। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद। चार मिश्रा समाज। वो नूर जिसको शह मशरकैन कहते हैं, वो नूर जिसको शह मशरकैन कहते हैं, वो नूर जिसको खुदा नूर ऐन कहते हैं, वो नूर जिसको खुदा नूर ऐन कहते हैं, बिखर गया तो वही नूर कायनात बना, सिमट गया तो उसी को हुसैन कहते हैं, बिखर गया मट गया तो उसी को हुसैन कहते हैं, सिमट गया तो। और आखिरी चार मिसरा मौला अब्बास के हवाले समाप्त होगा। फिक्र ने ढूंढ के सब अरब अजम देखा है, तुसा गाजीना मगर हक की कसम देखा है, हाद से उसे निकलते हैं बचा कर दामन, जिसके सर को दरे अब्बास पे खम देखा है। ये थे जनाब गेंदी जौनपुरी साहब। मैं बहुत ही अदब के साथ ताज मोहम्मद साहब से दरखास्त करूंगा एक जरूरी एलाना फजा समाप्त फरमाने की। 20 मार्च की नज जो है 8:36 सुबह होगी लखनऊ स्टैंडर्ड टाइम, और जो रंग निकला है सब रंग का अवामी नजर इसी इमाम बारगाह में 7 से छोटी सी महफिल है, और 7:45 से अमाल का सिलसिला मौलाना नजर साहब कराएंगे। तमाम हजरात से शिरकत की दुआ। बस साहब आपकी जो है तामील का हुक्म की तामील होगी। एक मतला चंद शेर देखें मुलाजा फरमाए। एक बाबा से बोला नारे सलवात भेजिए हजरात। मतलब पेश हाजिर है कि पहले खुदा व उसके पैगंबर का जिक्र हो, पहले खुदा व उसके पैगंबर का जिक्र हो, पहले खुदा व उसके पैगंबर का जिक्र हो, और साथ उनके साकिए कौसर का जिक्र हो, और साथ उनके साकिए कौसर का जिक्र हो, और साथ उनके साकिए कौसर का जिक्र हो। ये भी शेर देखें बतौर खास की। अब्बास की नज़र है या हैदर की ज़ुल्फ़िकार, अब्बास की नज़र है या हैदर की ज़ुल्फ़िकार, सहमे हुए यजीद के लश्कर का जिक्र हो, सहमे हुए यजीद के लश्कर का जिक्र हो, अब्बास की नज़र हो या हैदर की ज़ुल्फ़िकार, सहमे हुए यजीद के लश्कर का जिक्र हो। ये भी शेर देखें कि तीरे सितम चला के भी रोता है उर्मुला, तीरे सितम चला के भी रोता है उर्मुला, तीरे सितम चला के भी रोता है उर्मुला, जख्मी तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो, जख्मी तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो, जख्मी तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो। ये भी शेर देखें कि जिसकी हसी ने फतह का ऐलान कर दिया, जिसकी हसी ने फतह का ऐलान कर दिया,
जिसकी हसी ने फतह का ऐलान कर दिया, ऐसे तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो, ऐसे तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो, जिसकी हसी ने फतह का ऐलान कर दिया, ऐसे तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो, ऐसे तबस्सुम अली असगर का जिक्र हो। ये भी शेर देखें कि लगता था जिसको देख के फिर आ गए रसूल, लगता था जिसको देख कर फिर आ गए रसूल, ऐसे हसी हुसैन के अकबर का जिक्र हो, लगता था जिसको देख के फिर आ गए रसूल, ऐसे हसी हुसैन के अकबर का जिक्र हो। ये भी शेर, दो शेर आखिरी देखें कि अब्बास को दुआओं में मांगा था इसलिए, हैदर के साथ सानिये हैदर का जिक्र हो, कि साए में जिसके मिल गई अहमद को भी शिफा, पेवंद वाली जहरा की चादर का जिक्र हो, कि पहले खुदा व उसके पैगंबर का जिक्र हो और साथ उनके साकी कौसर का जिक्र हो। एक बाबा जुलम साहब थे जो बार का है मोहम्मद मंजूर नजराने पेश कर रहे थे, मैं जनाब मीसम साहब से दरख्वास्त करूंगा कि आए और बार का है आपने मंजूर नजराने पेश करें। जो हजरात बाहर खड़े थे उनसे मुतवाना दरख्वास्त है कि वो फर्श पे आ जाए। जिस वक्त यहाँ से लोग चलेंगे नजर लेने के लिए तो आप लोग भी उठ जाइएगा, कम से कम फर्श महफिल की जिक्र बन जाए वो अच्छा है। मोमिन इकराम सलाम अलैकुम, सबसे पहले आप साहब की खिदमत में इस जश्न की मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक मतलब दो शेर इंशाल्लाह वक्त का ख्याल रखते हुए। हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर, इमाम असर है जिंदा हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर। और शेर यहाँ से बता रहे खास मात्र में, कहाँ वो नूर सरापा कहाँ मकान मेरा, शरफ ये फर्श अज़ा से मुझे नसीब हुआ, मेरे घर आ गई जहरा हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर। ये शेर बतौर खास, कहा रसूल से रब ने नसर उठाना भी, तुम्हारी पुश्त पे बैठा हुआ है इब्ने अली, बढ़ा दो आज ये सजदा हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की। आखिरी शेर सुन, कलम उठाया था तामीर करबला के लिए, वगर न जंग थी क्या इब्ने मुर्तजा के लिए, हसन ने जब्त किया था हुसैन की खातिर, हुई है खल्क ये दुनिया हुसैन की खातिर। मैं इसी सिलसिले को आगे बढ़ाते हुए रजा इमाम नमी साहब से दरख्वास्त करूंगा कि आए और बार का इमाम में मंजूर नजराने की तरफ। सिर्फ दो कदरात इंशाअल्लाह। एक बाद पढ़े अल्लाह।
अल्लाह मुझे जर दे दे। मैं नहीं मांगता अल्लाह मुझे जर दे दे, बस मुझे उल्फते औलादे पैगंबर दे दे, बस मुझे उल्फते औलादे पैगंबर दे दे। मैं नहीं चाहता सलमानो अबू ज़र होता, मैं नहीं चाहता सलमानो अबू ज़र होता, मेरे मालिक तू मुझे हुर सा मुकद्दर दे दे, मेरे मालिक तू मुझे हुर सा मुकद्दर दे दे। एक मतलब शेर और हाजिर करता हूँ, मुलाज़ा फरमाए। वो महीना था रजब का, ये महे शाबान है। वो महीना था रजब का, ये महे शाबान है। वो महीना था रजब का, ये महे शाबान है। वो महीना जिस्म था तो ये महीना जान है। वो महीना जिस्म था तो ये महीना जान है। क्यों कहते नहीं कुरान पे कुरान है, साफ क्यों कहते नहीं कुरान पे। इसी सिलसिले को मैं आपके बढ़ाते हुए जनाब जरका मलुकेट साहब से दरख्वास्त करूंगा कि आया बार आए माफी मंजूर बुलाने की निर्देश। अब सिलसिला गुजरा जैसा हुक्म है वैसे ही तामील की जाएगी। एक मतला और पांच शेर, एक नारे सलवा से सारा दिया। हाथ में जिसका कसीदा है सुनाने के लिए, हाथ में जिसका कसीदा है सुनाने के लिए, हाथ में जिसका कसीदा है सुनाने के लिए, आ गया दहर में वादा वो निभाने के लिए, आ गया दहर में वादा वो निभाने के लिए, हाथ में जिसका कसीदा है सुनाने के लिए। शोरा हज़रात से ख़ास तवज्जो चाहूँगा। हाथ में जिसका कसीदा है सुनाने के लिए, आ गया दहर में वादा वो निभाने के लिए। जब भी मायूस हुआ
जाके दरे सरवर पर, जब भी मायूस हुआ जाके दरे सरवर पर, सर को खम कर दिया हस्ती को सजाने के लिए, सर को खम कर दिया हस्ती को सजाने के लिए। करबला देती है हर दौर को पैगाम यही, करबला देती है हर दौर को पैगाम यही, एक शब्बीर ही काफ़ी है ज़माने के लिए। करबला देती है हर दौर को पैगाम यही, एक शब्बीर ही काफ़ी है ज़माने के लिए। ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, बस आखिरी दो शेर मुलाजा कर लें, शोरा हज़रात तवज्जो चाहता हूँ। ज़ेरे शमशीर मुन्ना भाई, ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, नोके नैज़ा तो है क़ुरान सुनाने के लिए। ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, नोके नैज़ा तो है क़ुरान सुनाने के लिए। ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, नोके नैज़ा तो है क़ुरान सुनाने के लिए। करबला तेरी फिज़ाएं ये सदा देती हैं, करबला तेरी फिज़ाएं ये सदा देती हैं, आह एक चाहिए बातिल को मिटाने के लिए, आह एक चाहिए बातिल को मिटाने के लिए। आखिरी शेर समाप्त कर लें। फूल जो फर्श पे बिखरे थे तेरी महफिल में, फूल जो फर्श पे, फूल जो फर्श पे बिखरे थे तेरी महफिल में, हमने वो चुन लिया तकदीर बनाने के लिए। फूल जो फर्श पे बिखरे थे तेरी महफिल में, हमने वो चुन लिया तकदीर बनाने के लिए। ज़ेरे शमशीर अगर वक्त मयसर न हुआ, नोके नैज़ा तो है क़ुरान सुनाने के लिए। आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए हमारी फेहरिस्त है, कैसा शहर जो बेहतरीन आवाज रखता है और इस वक्त बम्बई जैसे शहर में जो अनुभव की रुमानी नहीं कर रहा है। मैं जनाब असद जौनपुरी साहब से दरख्वास्त करूँगा और बारगाह इमाम में मंजूर नजराने के लिए पेश करें, उसके बाद शाहिद साहब तैयार हैं। हाज़रीन महफिल, सबसे पहले आप तमामी हजरात को इस जश्न बाबरकत की मुबारकबाद पेश करता हूँ। एक मरतबा दुरूद पढ़े पर मोहम्मद व आले मोहम्मद। देखिए मतला आदि सिर्फ एक मतला, दो तीन शेर बस। धज्जियां दामने बैत की उड़ानी वाला, धज्जियां दामने बैत की उड़ानी आ गया दीने
पयंबर को बचाने वाला। और शेर हाजिर करता हूँ, मुलादा करें कि जुल्म के सामने झुक जाए ये मुमकिन ही नहीं, जुल्म के सामने झुक जाए ये मुमकिन ही नहीं। अरे परचम हाजिर करता हूं, मुलादा करें परचमे हजरत कुवत जुल्म का हंस हंस के उड़ाता है मजाक, कुवत जुल्म का हंस हंस के एक बच्चा भी मोहम्मद के घराने वाला। मक्ता हाजिर करता हूँ, मुलादा करें हजरात कि मेरी तकदीर बनाएंगे, दुरूद पड़े पर मोहम्मद वाले मोहम्मद पर, मेरी तकदीर बनाएंगे यकीनन हसरत, मेरी तकदीर बनाएंगे यकीनन हसरत। अरे हुर की बिगड़ी हुई तकदीर बना की बिगड़ी हुई। शुक्रिया हजरत। ये मैं जनाब हसरत जो कोई सामने शारीर को मैं साथ अगर बात करूंगा कि आए बार का है मामी में जून में जाने के लिए तेज़ हाजरीन ने जलसा अस्सलामु अलैकुम। बस तीन बंद की जहमत है इजाजत हो। कोरे औराक पे अजमत को उतारूं कैसे, कोरे औराक पे अजमत को उतारूं कैसे, सवरी आयात को अब और सवारूं कैसे, सवरी आयात को अब और सवारूं कैसे, खिला है सारा चमन इसको और निखारूं कैसे, दिल नहीं मानता अब इसको भी मारूं कैसे, मेरे माबूद मेरे जहन को गौहर दे दे, न दे मीसम सा तो बहलोल सा जौहर दे दे, न दे मीसम सा तो बहलोल सा जौहर दे दे, मेरे माबूद मेरे जहन को गौहर दे दे, न दे मीसम सा तो बहलोल सा जौहर दे दे, और हिसार काबे का मुझको हुजूर मिल जाए, हिसार काबे का मुझको हुजूर मिल जाए, हुसैन जो आ गए कुछ तो शऊर मिल जाए, हुसैन जो आ गए कुछ तो शऊर मिल जाए, यहाँ पे मुझको कुछ मिले ना मिले, यहाँ पे मुझको कुछ मिले ना मिले, मुझे इमाम का मेरे जहूर मिल जाए। और बतौर खास
अली की हुसैन की ज्यारत के तालिब हो तो बनो ऐसे, अगर हुसैन की ज्यारत के तालिब हो तो बनो ऐसे, तुम्हें भी देख के मौला का चेहरा खिल जाए, तुम्हें भी देख के मौला का चेहरा खिल जाए। और बस एक दो बंद और, मुश्किल ये ना सोचें, ये ना सोचें कि मुश्किल थी सिफीन बहुत, ये ना सोचें कि मुश्किल थी सिफीन बहुत, उन्हीं की नस्ल के हैं आज भी फितीन बहुत, उन्हीं की नस्ल के हैं आज भी फितीन बहुत, अली के नाम से होते हैं गमगीन बहुत, अली के नाम से होते हैं गमगीन बहुत, ये जो दिखते हैं मीठे दरअसल हैं नमकीन बहुत, दरअसल हैं नमकीन बहुत, और अजमत अली है जो लाजवाब करती है, अजमत अली है जो लाजवाब करती है, आज भी नानी इन्हीं की इसी से मरती है, आज भी नानी इन्हीं की इसी से मरती है। और आखिरी बंद, अभी करबला का किस्सा तमाम बाकी है, अभी करबला का किस्सा तमाम बाकी है, ये थी जुल्म की सुबह इसकी शाम बाकी है, अभी कटे हुए बाजू से काम बाकी है, तबस्सुमे अली असगर का इंतकाम बाकी है, मिली है मोहलत आ जाए यहाँ सारे यजीद, मिली है मोहलत आ जाए यहाँ सारे यजीद, अभी अभी मिली है मोहलत यहाँ आ जाए सारे यजीद, अभी आने को मेहंदी इमाम बाकी है। नारे सलवार, चार पांच शेर जो है समाप्त फरमाइए, पांच शेर से ज़्यादा हम दाइये हैं कि मतला देखिएगा कि बेमिसल लाजवाब है मुश्किल कुशा का फूल, बेमिसल लाजवाब है मुश्किल कुशा का फूल, बनकर हुसैन आया है हक की जया का फूल, बेमिसल लाजवाब है मुश्किल कुशा का फूल, बनकर हुसैन आया है हक की जया का फूल। और शेर देखिएगा मुन्ना भाई कि फितरत उड़ान ले के गया खुद आकर अर्श से, फितरत उड़ान ले के गया खुद आकर अर्श से, जब आ गया ज़मीन पे शेर खुदा का फूल, फितरत उड़ान ले के गया खुद आकर अर्श से, जब आ गया ज़मीन पे शेर खुदा का फूल। और शेर देखिएगा कि सहरा को कर दिया है गुलिस्तान आपने, सहरा को कर दिया है गुलिस्तान आपने, सरसब्ज अब रहेगा सदा बाबा का फूल, सहरा को कर दिया है गुलिस्तान आपने, सरसब्ज अब रहेगा सदा बाबा का फूल, और जंगल को शाहिदीन ने जन्नत बना दिया, जंगल को शाहिदीन ने जन्नत बना दिया, मुरझाए किस तरह से सहे करबला का फूल, मुरझाए किस तरह से सहे करबला का फूल। और आखिरी शेर देखिएगा कि जैनब हुसैन कासिमो अब्बास वो अकबर, जैनब हुसैन कासिमो अब्बास वो अकबर, साबान में खिला है हर एक मुर्तुजा का फूल। इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए हमारी फेहरिस्त है बेहतरीन शायर साहिब जौनपुरी साहब, जिसकी फिक्र बहुत अच्छी है, आवाज भी बड़ी निकाली है, साहिब जौनपुरी साहब। जी बिल्कुल, सिर्फ चार मिसरे पेश कर रहा हूँ, मतलब पेश कर रहा हूँ। पाया है जब से काब ने सजदा हुसैन का,
पाया है जब से काबे ने सजदा हुसैन का, अरे करने लगा तवाफ भी काबा हुसैन का, करने लगा तवाफ भी काबा हुसैन का। अब ये भी मतलब देखे कि हर एक जबी पे नाम है लिखा हुसैन का, अरे आँखों की पुतलियों में है रोजा हुसैन का, आँखों की पुतलियों में है रोजा हुसैन का। ये भी शेर देखिए कि है दिल मेरा भी एक अजाखाने हुसैन, है दिल मेरा भी एक अजाखाने हुसैन, अरे मातम इसी में हो हमेशा हुसैन का, आँखों की पुतलियों में है रोजा हुसैन का। बहुत बहुत शुक्रिया सर। दाना दाना मेरे हुसैन का है, दाना दाना मेरे हुसैन का है, ये जमाना मेरे हुसैन का है, और शामियाना मेरे हुसैन का है, और जो बदलते हैं सब की तकदीरें, जो बदलते हैं सब की तकदीरें, ये घराना मेरे हुसैन का है, ये घराना। और जिसने फितर से को बालों पर है दिए, जिसने फितर से को बालों पर है दिए, ऐसा झूला मेरे हुसैन का है, ऐसा झूला। और जिसने राहिब को सात बेटे दिए, जिसने राहिब को सात बेटे दिए, ये खजाना मेरे हुसैन का है, ये खजाना। दाना दाना मेरे हुसैन का है, ये जमाना। ये देखें आप सिराज साहब, हमारी फेहरिस्त के बेहतरीन शायर हमारे चचा महबूब शोरा जौनपुरी साहब के साथ ज़्यादा जनाब हुमायूं आफाक़ी साहब को मैं दावा दूंगा कि मतले से मफ्ते तक की दोरी थोड़ा सिलती हुई हो, ये महफिल आपकी। दो कथा पढ़ेंगे, सिर्फ दो कथा, परेशान दो ही कथा पढ़ेंगे, इससे ज़्यादा नहीं पढ़ेंगे। आप लोग एकदम परेशान ना हो, क्योंकि पढ़ने का वक्त नहीं, लेकिन सवाब हमारे वालिद मरहूम यहाँ पढ़ा करते थे, इसलिए एक कथा मैं अपना पढ़ता हूँ और एक कथा मरहूम का पढ़ूँगा, एक सलवात आप।
इससे अच्छा माइक ये बज रहा है। बबलू थोड़ा सा इनको दे दो, एक सलवात आप हजरात पढ़ दें। लेता हूँ एक सलवात आप हजरात पढ़ें। लेता हूँ नाम रोज शहे मशरकैन का, लेता हूँ नाम रोज शहे मशरकैन का, ये नाम भी सबब है मेरे दिल के चैन का, ये नाम भी सबब है मेरे दिल के चैन का, मुझको किसी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ी, मुझको किसी दवा की ज़रूरत नहीं पड़ी, खाया है जब से मैंने तबारुख हुसैन का, खाया है जब से मैंने तबारुख हुसैन का, खाया है जब से मैंने तबारुख हुसैन का। और ये चार मिसरा और बतौर खास, दस्त रब तूने ही दरवाज़े शब खोले हैं, दस्त रब तूने ही, मरहूम के चार मिसरे हैं बतौर खास, दस्त रब तूने ही दरवाज़े शब खोले हैं, यानी हर दौर के और आके अदब खोले हैं, यानी हर दौर के और आके अदब खोले तो लब खोले। इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए मरहूम मास्टर कमर जौनपुरी साहब जब तक हयात में थे और जौनपुर में रहते रहे तो ये महफिल मिसिस होती है, चाहे सुना चला रहे हों चाहे तो उनके साहबजादे इस वक्त हिंदुस्तान में क्या बालू अकवामी रेडी के दूर जाने जाते हैं और जौनपुर की नुमाइंदगी करते हैं। मेरी मुराद तनवीर जौनपुरी साहब से है कि आया और बादशाह इमाम मंसूर इंसाने की प्रत्यक्ष। अब हमारी फेहरिस्त में राही जौनपुरी साहब हैं, जनाब नजफ साहब हैं और मिर्जा मेहंदी मिर्जा पुरी साहब असल में इतना जौनपुर में रह चुके हैं भाई, हमारी समझ में नहीं आता। हौसलें हैं महफिल सलाम बाखुदा, जब से मैं बैठा हूँ महफिल में सिर्फ इतना सोच रहा हूँ लोग बैठेंगे कब, लेकिन ये महसूस हो गया कि लोग बैठने के लिए आए ही नहीं, सिर्फ महफिल देखने के लिए आए हैं।
महफिल सुनने के लिए नहीं आए हैं। वाकई बहुत अफसोस हुआ इस बात का। बहरहाल अल्लाह हमारे नौजवानों को भी तौफीक अता करे कि फ़र्श मसरत पे बैठें। बिल्कुल आखिरी लम्हा है, सिर्फ दो तीन शायर बचे हैं, कम से कम उनको तो बैठ के फर्श पे सुन लीजिए आप हज़रात। बाबा से बुलंद नारे सलवात पेश कर रहे हैं। एक मतलब चंद अशआर समाप्त कर लें। ये मौजज़ा तो अभी तक दिखा रहे हैं हुसैन। समाप्त करें। ये मौजज़ा तो अभी तक दिखा रहे हैं हुसैन। नसीब फरिश्ते का बना रहे हैं हुसैन, नसीब फरिश्ते अज़ा का बना रहे मत करें हजरत। ये शेर ख़ास तौर से आज की तारीख के मुनासिबत से मौला हुसैन की विलादत की तारीख है ये। समाप्त करें। सजे हुए हैं अज़ा खानों के दरो दीवार। महसूस करें मिसरे को। सजे हुए हैं अज़ा खानों के दरो दीवार, ये लग रहा है यहाँ पर भी आ रहे हैं हुसैन, लग रहा है यहाँ पर भी आ रहे हैं हुसैन। बिल्कुल मैं इस बात का ख्याल रखते हुए कि पांच अशआर पढ़ने हैं। समाप्त करें ये शेर शताब भाई। कि जहां हवाओं ने नबियों के दिल बुझाए हैं। मिसरे पेश करो। समाप्त करें। जहां हवाओं ने नबियों के दिल बुझाए हैं, चिराग अपना वहीं पर जला रहे हैं हुसैन, चिराग अपना वहीं पर जला रहे हैं हुसैन। और ये शेर एक पैगाम की शक्ल में समाप्त करें। देखेंगे सरकार कि नहीं है नहीं है नो के सेना पर भी इस्तेराब कोई। डॉक्टर साहब शेर समाप्त कर लें। नहीं है नो के सेना पर भी इस्तेराब कोई, बड़े सुकून से कुरान सुना पर भी इस तेराब कोई, बड़े सुकून से कुरान सुना रहे हैं हुसैन। अब बहरहाल ये शेर मक्ते की शक्ल में, क्योंकि ये ऐसा खाना है जो हुसैनी दरबार है, हर मजहब मिल्लत के लोग यहाँ आते हैं। समाप्त करें बतौर ख़ास मिश्र पेश कर बतौर ख़ास समाप्त करें मिश्र पेश करता हूँ। बड़े सुकून से कुरान सुना रहे हैं हुसैन।
दिखा के अपनी शराफत का आईना तनवीर। समाप्त करें बतौर खास। दिखा के अपनी शराफत का आईना तनवीर। हर एक कौम को अपना बना रहे हैं हुसैन। हर एक कौम को अपना दिखा के अपनी शराफत का आईना कलाम रब्बानी है। जिस वक्त जनाब मरियम इबादत जिस हुजरे में किया करती थी, जनाब ज़करिया बाहर से ताला बंद कर दिया करते थे। जब आया उन्होंने देखा, जब आते हैं जनाब ज़करिया तो देखते हैं कि तमाम तरह की नेमतें वहाँ पे हैं। तो उन्होंने पूछा कि ऐ मरियम, ये फल कहाँ से आए हैं, इसका तो अभी मौसम भी नहीं है। तो जनाब मरियम ने कहा कि ये सब मेरे रब की अता। तो जनाब ज़करिया ने बेचैन होकर अपने अल्लाह से दुआ मांगी कि पालने वाले मुझे ऐसी औलाद दे दे जो मेरा वारिस हो। वो विरासत इल्म की विरासत थी, नबुवत की विरासत थी, ना कि दौलत की विरासत थी। जब नेक साले बाप औलाद की तमन्ना करता है तो यही सोचता है कि उसका बेटा भी इल्म वाला हो, उसके नक्शे कदम पे चले, गरीब परवर हो। तो एक ऐसी शख्सियत हमारे बीच में डॉक्टर कमर अब्बास साहब की है और उनके साहबजादे डॉक्टर हैदर अब्बास साहब यहाँ पे तशरीफ़ फरमा हैं। ये उनकी दुआओं का असर होगा कि ये भी गरीब परवर हैं। कम से कम साल भर में 15 से लेके 20 कैंप तक ये लगाते हैं गरीबों के लिए, और दीनदार भी हैं इस उम्र में अगर देखा जाए तो। एक इल्म की इबारत को इस तरह से उन्होंने लिखा है, इस तरह के लोग जो होते हैं उनसे पूरे कौम की पहचान हुआ करती है। हमारी अंजुमन ने ये चाहा है कि इनको सम्मानित किया जाए, लिहाजा मैं डॉक्टर साहब से भी दरख्वास्त करूँगा और डॉक्टर हैदर अब्बास साहब से भी दरख्वास्त करूँगा, आप लोग आ जाएं। और हमारे शौकत अली मुन्ना साहब और हमारे अंजुमन के रूहे रवां सकलन अहमद खान साहब आ जाएं और हमारे हैदर अब्बास साहब जो डॉक्टर हैदर अब्बास साहब हैं इनको सम्मानित करें। एक बेहतरीन जो है कौम में किरदार निभा रहे हैं। आइए भैया, आप हजरत नारे सलवात से इनका इस्तकबाल करें। अल्लाहुम्मा सल्ली अला मोहम्मद वाल मोहम्मद। अरे हैदर साहब आज आप सब में आइए आज अभी। डॉक्टर साहब आइए। आप भी डॉक्टर साहब आप भी आ सकते हो। हम चाहते हैं कि डॉक्टर हैदर अब्बास साहब कुछ लफ्ज़ों में बातों को रखें ताकि फिर से महफिल शुरू हो सके। ख़वातीन व हज़रात अस्सलाम वालेकुम। आप सभी को तहे दिल से मुबारकबाद देता हूँ।
सरकार सैयद शोदा और बाबुल हवाइज यापत के जैसे माइक अच्छा वाला जो है वकील साहब के पास में है। बहुत बहुत शुक्रिया मैं अदा करता हूँ अंजुमन जाफरी के तमाम अहदेदारान का, तमाम मेंबरान का, इस इज़्ज़त अफजाई तो नहीं कहूँगा हौसला अफजाई के लिए, बिकॉज़ जो भी आप लोग की हौसला अफजाई है इंशाल्लाह मैं बारगाह मौला में दुआ करता हूँ। आप शुक्रिया। आइए इसी सिलसिले को मैं आगे बढ़ाते हुए जनाब राजीव साहब बेहतरीन फिक्र, बेहतरीन आवाज और बेहतरीन शायरी, लफ्जों को मोतियों की तरह पिरोने का हुनर जानते हैं जनाब राजीव साहब। बस देखिए बस अब छत ही का काम है और आज की नजर जो है डॉक्टर साहब देंगे, डॉक्टर कमर अब्बास साहब देंगे और यहाँ से पूरा जो है तमाम हमारे तमाम लोग जो है जुम्मन का रखें और तमाम जो लोग हैं आज यहाँ से चलेंगे और इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम के जरिए मुबारक पे नजर होगी और हमारी आवाज़ अगर असलम भाई तक पहुँच रही हो उनसे दरख्वास्त है कि वो रोहान लेके यहाँ पर आए। اللهم صل على محمد وعلى محمد وعجل فرج چند اشعار بس بارش انوار یہ موسم کی رنگت دیکھیے بارش انوار یہ موسم کی رنگت دیکھیے سبت پیغمبر کا ہے جشن ولادت دیکھیے چشم حق سے رہبرانے قوم و ملت دیکھیے آج باقی ہے جو دین کس کی بدولت دیکھیے لشکر حر کو کیا سیراب جب دشمن تھا وہ یہ بنی ہاشم کے خون کی ہے شرافت دیکھیے زندگی عقدا کشائی کی حکایت دیکھیے فطر سو راہب سے لے کر حر کی قسمت دیکھیے مدحت شبیر کا راہب ہوا ایسا اثر باغ جنت سے ہوا لائی ہے نکہت دیکھیے اللہم صلی علی محمد و آل محمد اسی سلسلے کو میں آگے بڑھاتے ہوئے جناب شاداب صاحب سے درخواست کروں گا کہ سبابان بس دو شیر چار مصرے کہا جائے تو وہ چاہتا تھا اچھا رہے گا کہ چار مصر دو شیر بہت کم ہے ایک نعرہ صلوات حضرت پڑھ دیجیے چار میں ایک مطلع ایک شعر مولا عباس کے حوالے سے سن لیجیے کاسے دریا میں رکھ کر تشنگی عباس نے کاسے دریا میں رکھ کر تشنگی عباس نے دور کر دی القمہ کی مفلسی عباس نے دور کر دی القمہ کی کاسے دریا میں رکھ کر تشنگی عباس نے دور کر دی القمہ کی
मुफलिसिया बात ने दूर कर दी अलकमा की मुफलिसिया बात ने बिना कोई कदम उठा नहीं इस तरह से की है शह की पैरवी अब्बास ने इस तरह से की है शह की पैरवी अब्बास ने कासे दरिया में रख कर तशनगी अब्बास ने बहुत बहुत शुक्रिया बाबुल नवाज कमेटी की जानिब से महफिले मकासदा मुनक्किद है तमाम हजरात से शिरकत की दुआ है कल इसी अदाखाने में 8 बजे शाम में बाबुल नवाज कमेटी की जानिब से छोटे हजरत की विलादत के सिलसिले में महफिल है तमाम हजरात से शिरकत की दुआ है। दूसरा ऐलान समाप्त फरमा लीजिए कि 20 मार्च की नजर जो है 8:36 पे सुबह होगी लखनऊ स्टैंडर्ड टाइम पे यहाँ पे 7 बजे महफिल है 8:36 के आमाल और नजर जो है मौलाना नजफ साहब कराएंगे तमाम हजरात से शिरकत की इससे दुआ है 7 बजे से महफिल शुरू कर दी जाएगी 20 मार्च को। मैं बहुत ही अदब के साथ आरी जनाब मेहंदी मिर्जा की साहब से दरख्वास्त करूँगा कि आप आए और बारगाह इमाम में मंजूर नजराने की रद्द पेश करें उसके बाद में नजफ साहब और उसके बाद में चार मिसरे मुलाजा फरमाएं डॉक्टर साहब बतौर खास जुमला सामेन कराम की खिदमत में विलादत मौला की मुबारकबाद पेश कर रहा हूँ। बड़े खुशकिस्मत हैं आप हजरात कि इस महफिल में तशरीफ़ फरमा हैं और सामेन हैं इस महफिल के। मुलाजा फरमाएं अंबिया भी हैं जश्न मौला में मुलाजा फरमाएं आप ही नहीं हैं सिर्फ अंबिया भी हैं अंबिया भी हैं जश्न मौला में अंबिया भी हैं जश्न मौला में वो भी महफिल के शायकीन में है वो भी महफिल के शायकीन में है ये इतना हसीन जिक्र हुसैन है ये इतना हसीन जिक्र हुसैन मुस्तफ़ा खुद ही सामईन में है ये इतना हसीन जिक्र हुसैन मुस्तफ़ा खुद ही सामईन में है। एक सलवात पढ़े मोहम्मद वाले मोहम्मद पर सिर्फ 4 मिसरे और मिलेंगे। आज जिस तरफ देखो हर तरफ उजाला है आज जिस तरफ देखो हर तरफ उजाला है आज जिस तरफ देखो हर तरफ उजाला है क्यों सजी सजी है ये महफिल
محفل معدت میں بیٹھیے وضو کر کے محفل معدت میں بیٹھیے بیٹھیے وضو کر کے بزم میں میرا مولا آج آنے والا ہے محفل مومنین السلام علیکم سماعت فرمائیں شیخ سماعت فرما لیں کہ ماہ شعبان ہے فقط جشن منانے کے لیے ماہ شعبان ہے فقط جشن منانے کے لیے کوئی گوشاہی نہیں رونے رولانے کے لیے کوئی گوشاہی نہیں رونے رولانے کے لیے ماہ شعبان ہے فقط جشن منانے کے لیے سماعت فرمائیں کہ آگے شبیر ہیں عباس ہیں پیچھے پیچھے آگے شبیر ہیں عباس ہیں پیچھے پیچھے وہ بھی تیار ہیں جشن میں آنے کے لیے وہ بھی تیار ہیں اس جشن میں آنے کے لیے سماعت فرمائیں دو ہو گیا چار سماعت فرمائیں مصطفیٰ بولے جوانان جنا ہیں شبیر مصطفیٰ بولے جوانان جنا ہیں شبیر چاہیے ان کی سند خلد میں جانے کے لیے چاہیے ان کی سند خلد میں جانے کے لیے اور یہ تضمین کر شعر سماعت فرمانے کی بخشوانے کے لیے روز جزا پیش خدا بخشوانے کے لیے روز جزا پیش خدا ایک شبیر ہی کافی ہیں زمانے کے لیے ایک شبیر ہی کافی ہیں زمانے کے لیے ایک شبیر ہی کافی ہیں زمانے کے لیے اور رشتہ داری کے حوالے سے نہ کوئی مل جائے رشتہ داری کے حوالے سے نہ کوئی مل جائے رشتہ داری کے حوالے سے نہ کوئی مل جائے اس لیے آئی تھی تطہیر گھرانے کے لیے اس لیے آئی تھی تطہیر گھرانے کے لیے اور مکتبی سماعت فرما لیں کہ بھائی سوتیلا نظر آیا نجف سماعت فرمائیں کہ بے وفا کہتا ہے سوتیلے بھائی کو جو نجف خاص طور سے سماعت فرمائیں گے بے وفا کہتا ہے سوتیلے بھائی کو جو نجف اب نہ غازی کا علم دینا اٹھانے کے لیے
अपना गाजी का आलम देना उठाने के लिए बेवफा कहता है सौतेले भाई को जो नजफ, अपना गाजी का आलम देना उठाने के लिए अपना और माहे शाबा है फकत जश्न मनाने के लिए कोई गोशा ही नहीं रोने रुलाने के लिए। बहुत ही अदब के साथ आकर हमारा पास आपसे बर्दाश्त करूँगा तो यहाँ से चले और दुआ भी हेलो हेलो जनाब सौदर अली मुंडा मीना साहब जनाब सत्यन अहमद खान साहब जो इसे की गुलदस्ते को लेके सबके साथ रोज इमाम साहब नाम के जरिए तशरीफ ले आए। अंशु लाहौल वाला कुव्वत इल्ला बिल्लाहिल अलील अज़ीम औज़ बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम इन्नल्लाह व मलाइकतहु युसल्लूना अलन नबी या अय्युहल्लज़ीना आमनू सल्लू अलैहि व सल्लमु तस्लीमा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर्रहीम मालिकी यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तकीम सिरातल लदीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़ज़ूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम कुल हुवल्लाहु अहद अल्लाहुस्समद लम यलिद वलम यूलद वलम यकुल लहू कुफुवन अहद
بسم اللہ الرحمن الرحیم قل ہو اللہ احد اللہ الصمد لم یلد ولم یولد ولم یکن له کفوا احد کذلک اللہ ربی کذلک اللہ ربی اللہم صل علی محمد وعلی محمد اللہم صل علی محمد وعلی محمد اللہم صل علی محمد وعلی محمد اس درود و فاتحہ کا ثواب سرکار وفا جناب عباس علم بردار اور امام حسین علیہ الصلات والسلام کو ہدیہ کیا اور جملہ شہداء کربلا وسیران کربلا چہردہ معصومین علیہ الصلات والسلام خصوصاً شہزادی جو ہے جناب ام البنین اور جناب زینب صلوات اللہ سلام علیہا اور تمام مومنون مومنات کی طرف سے ہدیہ کیا تمام شہداء کربلا و سیران کربلا کو نعرہ صلوات اللہم صلی علی محمد وعلی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد اللہم صلی علی محمد وعلی محمد بار الہا تجھے واسطہ ہے سرکار وفا کا جناب عباس علم بردار جن کی ولادت کی شب ہے اور آج جو تاریخ گزری ہے امام حسین علیہ السلام کی ولادت کی بار الہا دونوں مولود کا واسطہ ہے میرے معبود جہاں جہاں شیعان حیدر کرار ہیں ان کی عزت آبرو جان مال کی حفاظت فرما بعد الہا جو بیمار ہیں انہیں شفا عنایت فرما جو مقروض ہیں انہیں قرض سے نجات دے دے بار الہا جتنے بھی مومن مومنات ہیں سب صاحب حاجت ہیں بار الہا ان سب کی حاجتوں کو پورا کر دے بار الہا جو لوگ بھی اس جشن میں دامے درمے قدمے سخنے کسی طرح سے بھی شریک ہیں بار الہا ان کی توفیقات میں اضافہ فرما اور بار الہا اس جشن کو شرف قبولیت عطا فرما بار الہا اس کا جو بھی تم نے ثواب مقرر کیا ہے بار الہا جملہ مومن مومنان کی ارواح کو اس کا ثواب عطا فرما اور ان کے ورثہ کو توفیق عطا فرما کہ انشاءاللہ اسی طرح سے جشن بپا کرتے رہیں اور محمد والے محمد کی یاد کرتے رہیں تمام انجمن کے لوگ تمام افراد خاص طور سے جو لوگ بھی کسی بھی طرح سے اس میں شریک ہیں ایک بار پھر سے میں امام زمانہ علیہ السلام کی خدمت میں ان سب کی طرف سے مبارکباد و تہنیت پیش کرتا ہوں اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد اللہم صلی علی محمد وآل محمد وعجل فرجہم نعرہ حیدری